أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الأصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام، ثم الصلاة والسلام وتحية والإكرام على سلطان الخلائق أجمعين وسيد الأولين والآخرين وخاتم النبيين وشفيع المذنبين ورحمة للعالمين ورسول المسدد والمصطفى الأحمد أبي القاسم محمد. آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين الميامين الهادين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مخدمه فداء. ولعنة الله على أعدائهم وغاث بحقوقهم ومنكر فضائلهم ومناقبهم وولايتهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. القول مني في جميع الأشياء قول آل محمد عليهم الصلاة والسلام فيما سروا وما أعلنوا فيما بلغني عنهم وما لم يبلغني، أما بعد فقد قال الله عز وجل أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله، وقال الله عز وجل أيضا وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. صلوات ربنا محمد وآل محمد. اسم اللہ سے عزا کی قبولیت کے لیے، معصومین کی تشریف آوری کے لیے اور اس کی روحانیت میں مزید اضافے کے لیے دل کی گہرائیوں سے ایک بلند ترین صلوات ارشاد فرما دے بر محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. عزیزان گرامی قدر، معزز سامعین، والیان امیر المومنین، عزاداران سرکار سید الشہداء، 14 مجالس کا یہ سلسلہ کہ جس سلسلے کی آپ آج 7ویں مجلس سماعت فرما رہے ہیں اور اس حقیر کو کے حصے کی دوسری مجلس سماعت فرما رہے ہیں، ہمارے گفتگو تسبیح کے موضوع پر ہو رہی تھی اور جیسا کہ کل عرض کیا گیا تھا کہ وَإِمْ مِنْ شَيْءٍ سورہ مبارک بنی اسرائیل وَإِمْ مِنْ شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدَ رَبِّهِ، ایسی کوئی شے نہیں ہے مگر یہ کہ وہ حمد کے ساتھ اپنے پروردگار کی تسبیح کر رہی ہے. کل آپ کی خدمت میں کچھ پرندوں کی تسبیحات کا ذکر ہوا کہ قرآن جب کہہ رہا ہے کہ وَالطَّيْرُ صَافَّاتٍ، پرندے جو صفے باندھ کر اپنی عبادت کرتے ہیں، کُلٌّ قَدْ عَلِمَ صَلَاتَهُ وَتَسْبِيحَهُ، ان میں سے ہر ایک اپنی نماز بھی جانتا ہے اور اپنی تسبیح بھی جانتا ہے. کل آپ کی خدمت میں دو پرندوں کا ذکر ہوا، ایک ہدہد ہے دوسرا قنبرا ہے، دونوں کے سر پہ تاج ہے. ہدہد وہ کہ جس کے پروں پہ لکھا ہوا ہے آل محمد خیر البریہ، آل محمد سب سے بہتر ہے. قنبرا وہ کہ جو اپنی تسبیح میں پڑھتا ہے اللہم لعن مبغضی آل محمد، خدایا جو آل محمد کا بغض رکھے اس پر تو لعنت فرمائے. اب یہ جملہ کل نہیں کہا تھا، آج کہہ رہا ہوں، دونوں کے سر پہ تاج ہے، دونوں محترم پرندے ہیں، دونوں باعزت پرندے ہیں، دونوں با اکرام پرندے ہیں، دونوں کا احترام ضروری ہے. وہ پرندہ ہے ہدہد، وہ پرندہ ہے جس کا ذکر قرآن صامت میں ہے. قنبرا وہ پرندہ ہے جس کے نام پر قرآن ناطق نے اپنے غلام کا نام رکھا، اس کا تعلق بھی اہل بیت سے، اس کا تعلق بھی اہل بیت سے، اس کا تعلق بھی معصوم سے، اس کا تعلق بھی معصوم سے. وہ بھی محترم ہے، یہ بھی محترم ہے، وہ بھی معزز ہے، یہ بھی معزز ہے، وہ بھی مکرم ہے، یہ بھی مکرم ہے، اس کا تعلق بھی معصوم سے، اس کا تعلق بھی معصوم سے. اس کے سر پہ بھی تاج ہے، اس کے سر پہ بھی تاج ہے، بس فرق صرف اتنا ہے اس کے سر پہ تولے کا تاج ہے، اس کے سر پہ تبرے کا تاج ہے. ایک صلوات پڑھ دیں آپ حضرات محمد و آل محمد.
अब आज इस मंजिल को थोड़ा और आगे बढ़ाना है। मैं जो आयत मैंने उनवान सुखन के तौर पे तलावत की है, उस आयत का इस मौजू से एक रब्त है, और वो रब्त अभी मैं आपकी खिदमत में बयान कर दूंगा, लेकिन उससे पहले जरा आयत का तर्जुमा सुन लीजिए और रब्त क्या है उसका इस मौजू से वो अभी बात आ जाएगी, थोड़ा तहम्मुल से सुनिए। इरशाद रब्बुल इज्जत हो रहा है, अन तकूल नफ्सुन, कयामत का मंजर बयान कर रहा है खुदा कि रोजे महशर कोई होगा, कोई नफ्स होगा जो हाथ मल मल के कह रहा होगा, अफसोस के साथ कह रहा होगा, कफे अफसोस मल मल के कह रहा होगा, या हसरता, अरे वाह हसरता, अला मा फर्रत तो फी जम्बिल्ला, हाथ मल मल के कह रहा होगा कि काश मैंने जम्बुल्लाह को ना छोड़ा होता। आयत है, रवायत नहीं है, अल्लाह का बयान है, अल्लाह का कुरान है, अल्लाह की किताब है। मैं इस वक्त कोई रवायत नहीं पढ़ रहा कि जिस पर बहस की जाए कि सही है, ज़ईफ़ है, मजहूल है, मोतबर है, हसन है, मुरसल है, मुस्नद है, अल्लाह का बयान, अल्लाह का कलाम। रोज़े महशर कोई होगा जो हाथ मलमल के कह रहा होगा, हसरत करेगा कि काश मैंने जम्बुल्लाह को ना छोड़ा। जम्बुल्लाह किसे कहते हैं? जम्बुल्लाह का लुगवी माना क्या है? जम्ब कहते हैं पहलू को, तो जम्बुल्लाह का मतलब हुआ अल्लाह का पहलू। अब अगर आप ये तर्जुमा करेंगे कि अल्लाह का पहलू, तो फिर पहलू है तो फिर पसलियां भी होंगी, पसली है तो फिर सीना भी होगा, सीना है तो फिर कांधा भी होगा, तो आप तो अल्लाह की जिस्मानियत के कायल हो गए, तौहीद तौहीद ना रही बल्कि शिर्क में बदल गई। इसका मतलब यह है कि जम्ब के यहाँ पर माने वो नहीं किए जाएंगे जो उमूमन होते हैं, बल्कि अब मैं आपको एक मिसाल दूँ, ये हमारी उर्दू ज़बान में भी ये मिसाल जो है वो बयान की जाती है। जब दो लोगों में बेपनाह कुर्ब होता है, इतना कुर्ब होता है कि अगर आपको उन तक जाना है तो इनकी सिफारिश की ज़रूरत पड़े, इसका कुर्ब उनका कुर्ब है, इनकी इताअत उसकी इताअत है, इनकी नाफरमानी उसकी नाफरमानी है, तो कहा जाता है फलां साहब के पहलू नशीन है, इतना करीब है कि जिसने इनकी इताअत की उसने उसकी इताअत की, जिसने इनका बुग्ज़ रखा उसने उनका बुग्ज़ रखा, जिसने इससे मोहब्बत की उसने उससे मोहब्बत की, जो जिसने इनकी इताअत की उसने उनकी इताअत की, कहा जाता है कि वो पहलू नशीन है। अब यही मफहूम समझ लीजिए, अल्लाह अपने लिए कह रहा है कि कोई ज़ात है जो मुझसे इतना करीब है, इतना करीब है कि जिसने उससे मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, जिसने उससे अदावत की उसने मुझसे अदावत की, जिसने उसकी इताअत की उसने मेरी इताअत की, वो क्या है? वही मेरा जम्ब है, वही जम्बुल्लाह है, और उस पर हसरत करने वाले हसरत करेंगे कि काश हमने ऐसे जम्बुल्लाह को ना छोड़ा होता, काश हमने ऐसे जम्बुल्लाह को ना छोड़ा होता। ना पता चलता कि कुरान किसका जिक्र कर रहा है और किसकी बात कर रहा है और कौन है वो जम्बुल्लाह जो खुदा से इतना करीब है। अगर मेरा मौला मिंबरे मस्जिद कूफा पे ना आता और इस आयत की तफसीर खुद ना फरमाता, बिला तशबीह मेरे मौला ने अपनी तरफ इशारा करके कहा अना जम्बुल्लाह व अना हसरतुन नास, मैं ही जम्बुल्लाह हूँ और मैं ही लोगों की हसरत हूँ, मैं ही जम्बुल्लाह हूँ और मैं ही लोगों की हसरत हूँ, मैं ही, फिर सुनिए, मैं ही जम्बुल्लाह हूँ और मैं ही लोगों की हसरत हूँ, हसरत। ये कह के मौला ने बता दिया कि देख लो अगर तुम्हारी सांसें चल रही हैं, अगर तुम्हारा दिल धड़क रहा है, अगर अभी भी तुम जमीन पर चल फिर रहे हो तो इस मौके को गनीमत जानो, आ जाओ हमारे दर तक, थाम लो हमारा दामन, हमारी चौखट पर अपना सर झुका लो, नहीं तो याद रखना अगर यहाँ हमें छोड़ा कयामत के दिन हसरत करने वाले हसरत करेंगे, काश हमने जम्बुल्लाह को ना छोड़ा होता। या अभी भी मौका है, अभी भी वक्त है, तुम्हारी सांसें चल रही हैं, तुम्हारा दिल धड़क रहा है, आ जाओ दर अली पर और आ जाओ दर अहले बैत पर और अपनी जमीन न्यास को हमारी चौखट पे खम कर दो, नहीं तो याद रखना सकरात मौत से लेकर वादी जहन्नम तक हाथ मल मल के कहना पड़ेगा काश हम दुनिया में अली जो वली जो ला पढ़ लिया हो।
काश फिर हसरत करनी पड़ेगी, काश हमने ये काम कर लिया। अच्छा देखिए, आप देखिए मौला का कलाम, वाकई मौला का कलाम। अमीरुल मोमिनीन ने जब ज़ायद की तफसीर फरमाई तो अजीब जुमले फरमाए, वो आप जुमले आप हजरात जरा इसको महसूस कीजिए। अभी आपने नारा भी लगाया, आपने या अली भी कहा, अब इस या अली कहने की अजमत समझ में आएगी कि जितना या अली कह लें उतना कम, उतना कम। खुदा करे हमारी एक एक सांस या अली कहते हुए गुजरे, दम निकले तो जबान पे यही नाम हो, मौत आए तो यही नाम हो, कब्र में जाए उस वक्त भी हमारी रूह यही कह रही हो, और बरज़ख़ में भी हम यही पुकारे, और अरसा महशर में जब उठाए जाए तो अपनी कब्रों से या अली कहते हुए उठाए जाए। क्यों? देखिए मौला भी अजीब तरीके से गुफ्तगू कर रहे हैं। मेरे मौला ने ये नहीं फरमाया कि रोज़े महशर में मुशरिकीन की हसरत हो, ये नहीं फरमाया कि रोज़े महशर में मुनाफिकीन की हसरत हो, ये नहीं फरमाया कि रोज़े महशर में मुनकिरीन की हसरत हो, नहीं। मौला ने मुतलकन फरमाया अना हसरतुन नास, रोज़े महशर में लोगों की हसरत हो। क्या मतलब लोगों की हसरत हो? तो उलमा ने बयान किया कि क़यामत के दिन के जहाँ बहुत सारे नाम हैं, वो दिन रोज़े सज़ा है, वो दिन रोज़े जज़ा है, वो दिन रोज़े हिसाब है, वो दिन रोज़े किताब है, वो दिन रोज़े हश्र है, वो दिन रोज़े नशर है, वहीं उन नामों में से एक नाम है कि वो दिन रोज़े हसरत है। क्या मतलब रोज़े हसरत? अब इसे उलमा ने खुद बयान किया, सुनिएगा आप हज़रात, इंशाल्लाह बात पहुँचेगी तो महसूस होंगे। वो दिन क़यामत का दिन हसरत का दिन है। क्या मतलब हसरत का दिन है? फरमाया मिसाल के तौर पर जब नमाजों का अजर व सवाब दिया जाएगा, जिन्होंने दुनिया में नमाजें नहीं पढ़ी होंगी वो जब इस सवाब को देखेंगे तो वो भी हसरत करेंगे कि काश हमने दुनिया में नमाजें पढ़ ली होती। जिन्होंने नमाजें पढ़ी होंगी वो भी हसरत करेंगे कि काश हमने थोड़ी और पढ़ ली होती। हमेशा जुड़ जाइए आप हजरत। जब रोजे का सवाब दिया जाएगा, जिन्होंने रोजे नहीं रखे होंगे वो भी हसरत करेंगे कि काश हमने रोजे रख लिए होते। जिन्होंने रोजे रखे होंगे वो भी हसरत करेंगे कि काश हमने थोड़े और रोजे रख लिए होते। जिस इबादत का भी सवाब दिया जाएगा, जिसने वो इबादत नहीं की होगी वो भी हसरत करेगा, जिसने वो इबादत की होगी वो भी हसरत करेगा, जिसने इबादत नहीं की होगी वो हसरत करेगा कि काश हमने ये इबादत कर ली होती, जिसने वो इबादत की होगी वो भी हसरत करेगा कि काश ये इबादत हमने और कर ली होती। अब समझ में आया मेरे मौला क्यों नहीं फरमा रहा कि अना हसरतुल मुनाफिकीन, नहीं फरमा रहा अना हसरतुल मुशरिकीन, नहीं फरमा रहा अना हसरतुल मुनकरीन। मैं मुनकरों की हसरत हूं, नहीं कहा अली ने। मैं मुशरिकों की हसरत हूं, नहीं कहा अली ने। मैं मुनकरीन की हसरत हूं, नहीं कहा अली ने। अली ने मुतलकन फरमाया अना हसरतुन नास, कयामत के मैदान में मैं लोगों की हसरत हूं, मैं लोगों की हसरत। तो क्या मतलब लोगों की हसरत का? जब कयामत के मैदान में अली अली करने का सवाब दिया जाएगा, जिन्होंने दुनिया में अली अली नहीं किया होगा वो भी हसरत करेंगे काश हमने दुनिया में अली अली कर लिया होता। जिन्होंने अली अली किया होगा वो भी हसरत करेंगे काश हमने थोड़ा और अली। हैदर ही अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आलिहि। अच्छा 14 मजलिसें हो रही हैं। एक बात मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि तो कह साहब इतनी मजलिसें, इतनी मजलिसें, इतनी मजलिसें, क्यों मजलिसें, ये मजलिसें? अरे इतनी है, पहले एक मजलिस होती थी, अब खमसा होने लगा, फिर अशरा होने लगा, फिर ये होने लगा, इतनी मजलिसें क्या जरूरत है इतनी मजलिसों की? मैं नहीं कह रहा, आयतुल्लाह वहीद खुरासानी जब इस आयत पर कलाम कर रहे हैं तो ये उनका जुमला, अंबर आबदी का जुमला नहीं है, आयतुल्लाह वहीद खुरासानी का जुमला। उन्होंने शहजादी की मजलिसों के हवाले से कहा था, मैं वही बात फातिमा की मजलिसों या हुसैन की मजलिसें, बात तो वही है कि फरमाते इसी आयत की तफसीर करते हुए आयतुल्लाह वहीद खुरासानी, अब आगा वहीद का जुमला, आप हजरात किस तरीके से सुनते हैं मैं नहीं जानता, वो फरमाते हैं कि कयामत हसरत होगी, हसरत होगी, कयामत के दिन हसरत का दिन होगा। वो फरमाते हैं कयामत के मैदान में ये मजलिसें भी हसरत बन जाएंगी। क्या समझा बदला?
तवज्जो, कयामत के मैदान में ये मजलिसें भी हसरत बन जाएंगी जब मजलिसों का सवाब दिया जाएगा। जो मजलिसों में नहीं आए होंगे वो भी हसरत करेंगे, काश हमने दुनिया में थोड़ी मजलिसें कर ली होती। जो आए होंगे वो भी हसरत करेंगे, काश हमने थोड़ी और। एक एक या अली हसरत बन जाएगा, या हुसैन कहना हसरत बन जाएगा, एक एक मातम हसरत बन जाएगा, एक एक मजलिस हसरत बन जाएगी, एक एक नारा हसरत बन जाएगा, एक एक सलावात हसरत बन जाएगी, एक एक लानत हसरत बन जाएगी। ये सारी चीज़ें हसरत बन जाएंगी कयामत के मैदान में, ये सब हसरत है। अच्छा ये बात मैंने क्यों छेड़ी, देखिए तस्बीह के मौजू पर ये बात मैंने क्यों छेड़ी। कुरान मजीद में अल्लाह ने तकरीबन 20 से ज्यादा मकामात पर तस्बीह करने का हुक्म दिया। सब्बह ये लफ्ज आया सीगा अम्र, तस्बीह करो हुक्म दिया, मगर किसकी करो? तो कई मकामात पर अल्लाह ने खुद अपनी जात की तस्बीह करने का हुक्म दिया। मिसाल के तौर पर सूरह मुबारक इज़ा जा आप पढ़ते तो उसी में आप पढ़ते फसब्बिह बिहम्द रब्बिका वस्तगफिर हो, हम्द के साथ अपने परवरदिगार की तस्बीह करो। अल्लाह हुक्म दे रहा है कि अल्लाह की तस्बीह करो, तो कुछ जगहों पर अल्लाह ने खुद अपनी तस्बीह करने का हुक्म दिया और कुछ जगहों पर अल्लाह ने अपने नाम की तस्बीह करने का हुक्म दिया। अपने नाम की तस्बीह करने का, मिसाल के तौर पर दो मकामात पर सूरह वाकया में कहा फसब्बिह बिस्म रब्बिकल अज़ीम, अपने परवरदिगार के अजीम नाम की तस्बीह करो। सूरह आला में कहा सब्बिह बिस्म रब्बिकल आला, अपने परवरदिगार के आला नाम की तस्बीह करो। कुछ जगहों पर अल्लाह ने अपनी तस्बीह का हुक्म दिया है और कुछ जगहों पर अल्लाह ने अपने नाम की तस्बीह करने का हुक्म दिया, नाम की तस्बीह। अब देखिए अगर हमारे बड़े भाई खतीब इंकलाब मौलाना अब्बास इरशाद साहब ने वो बात ना पढ़ी होती तो हम फिर उस बात को दोहराते, लेकिन वो पढ़ चुके हैं और आप हजरात जब वो बात सुन चुके हैं तो अब आपको ये बात बासानी समझ में आ जाएगी। अल्लाह का नाम, अल्लाह की तस्बीह और है, अल्लाह के नाम की तस्बीह और है। भाई कुछ याद आया, कुरान सर पर रख के कहते हैं या नहीं कहते? आप सुन चुके हैं अल्लाह की तस्बीह और अल्लाह के, आप पढ़ते ना फीह इस्मुकल अकबर व अस्माउकल हुस्ना, खुदाया इसमें तेरा बड़ा नाम है और तेरे बेहतरीन नाम है। आप सुन चुके हैं बड़ा नाम क्या है, बेका या अल्लाह, बेका या अल्लाह, ये अल्लाह का बड़ा नाम है। अल्लाह के बेहतरीन नाम क्या है? तो देखिए अल्लाह के बेहतरीन नाम मैं क्या, देखिए नाम का काम क्या होता है, नाम होता किस लिए? मेरा नाम अंबर आबदी है मिसाल के तौर पे, तो ये नाम किस लिए? अगर ये नाम ना होता तो कैसे पता चलता कि कौन मजलिस पढ़ रहा है? ये नाम ना होता तो आप मुझे कैसे पुकारते, मुझे कैसे पहचानते? यानी नाम मारिफत का जरिया बनता है। अल्लाह ने कुरान में कहा लिल्लाहिल अस्माइल हुस्ना फदउहु बिहा, अल्लाह के बेहतरीन नाम है और उसको उन्हीं नामों के जरिए पुकारा करो। यकीनन ये अल्लाह रहमान रहीम करीम सुबहान दयान बुरहान, ये सब अल्लाह के बेहतरीन नाम है। लेकिन मुझे एक बात बताइए, अल्लाह का नाम उस वक्त क्या था जब ना अलिफ था ना लाम था ना हे था ना गे था? इस रुख से भी सुनिए, जब ना अलिफ था ना बे था ना ते था ना अब्जद ना हव्वाज ना हुत्ती ना कलेमन, उस वक्त अल्लाह का नाम क्या था? उस वक्त अल्लाह का नाम क्या था? तो उलमा ने कहा अल्लाह के नामों की दो किस्में हैं, कुछ नाम मक्तूबी नाम है जो कागज और कलम से लिखे जाते हैं, कुछ नाम वजूदी नाम है, कुछ ऐसे वजूद हैं जो अपने आप में अल्लाह को पहचानवाने के लिए आए, जिन्हें देख कर अल्लाह पहचाना जाता है, जिनके जरिए अल्लाह की मारिफत होती है। कल की मजलिस से बात
مسلسل ہو رہی ہے، جنہیں دیکھ کر اللہ پہچانا جاتا ہے، جن کے سجدوں سے اللہ پہچانا جاتا ہے، جن کی باتوں سے اللہ پہچانا جاتا ہے، جن کے کاموں سے اللہ پہچانا جاتا ہے، جنہیں دیکھ کر اللہ کی معرفت ہوتی ہے، وہ اللہ کے اسماء وجودی ہیں۔ نہ پتہ چلتا اللہ کے اسماء وجودی کیا ہیں۔ اگر میرا چھٹا امام خود پکار کے نہ کہتا، اللہ قرآن میں کہہ رہا للہ الاسماء الحسنا، اللہ کے بہترین نام ہے، اور میرا چھٹا امام کہہ رہا نحنو واللہ الاسماء الحسنا، قسم خدا کی ہم ہی اس کے بہترین نام ہیں، توجہ، ہم ہی اس کے بہترین نام ہیں۔ اللہ نے کچھ جگہوں پر اپنی تسبیح کرنے کا حکم دیا، قرآن ہے، کچھ جگہوں پر اپنے نام کی تسبیح، کون سے نام کی تسبیح؟ اپنے نام کی تسبیح مفاتیح الجنان رکھی ہوئی ہے، اٹھائیے اور زیارت مطلقہ پڑھیے امیر المومنین کی۔ خدا بندے عالم ہم سب کو نجف اشرف کی زیارت نصیب فرمائے، اور ہم وہاں جا کر مولا کی زری کے سامنے یہ جملے کہیں جو موجود ہے، مولا کو سلام کرتے ہوئے کہا جا رہا ہے السلام علی اسم اللہ رضی، سلام ہو اللہ کے اس نام پر کہ جس نام سے خود اللہ راضی ہو گیا ہے۔ نتیجہ لیجئے، سلام ہو اللہ کے اس نام پر کہ جس نام سے وہ خود راضی ہو گیا۔ اللہ نے کچھ جگہوں پر اپنی تسبیح کا حکم دیا، کچھ جگہوں پر اپنے نام کی تسبیح کا حکم دیا، گویا قرآن ہمیں سمجھانا چاہ رہا ہے کہ دیکھو اللہ کی بھی تسبیح کرتے رہو، اللہ کے نام کی تسبیح بھی کرتے رہو۔ زیارت میرا مولا کی سمجھا رہی ہے، بتلا رہی ہے، قرآن کہنا کیا چاہ رہا ہے؟ قرآن کہنا چاہ رہا ہے، قرآن پڑھنے والوں یاد رکھنا، تمہیں اللہ اللہ بھی کرتے رہنا ہے، علی علی بھی کرتے رہنا ہے۔ ایک صلوات پڑھ دے یا اللہم صلی علی محمد۔ دیکھیے میری بات ہو تو آپ کو عمبر عابدی کی کیا اوقات ہے، میری بات ہو آپ دیوار پہ دے ماریے، میری بات کی کوئی حیثیت ہے؟ کیا حیثیت ہے؟ بات اگر قرآن اور قول معصوم کی ہو تو آمنا و صدقنا کہہ کے سر تسلیم خم کر دیجئے اور قبول کر لیجئے۔ اللہ اپنے نام کی تسبیح کرنے کا بھی حکم کر رہا ہے۔ اچھا کس نام کی تسبیح؟ تو اس کی خصوصیات، دو خصوصیتیں سورہ مبارک کے حاقہ میں بیان کی ہیں، اسی لیے میں نے وہ آیت پڑھی تھی۔ اللہ کے جس نام کی تسبیح کرنی، اس کی پہلی خصوصیت اللہ نے بتائی، سورہ حاقہ پڑھیے گا آیت نمبر 50، ارشاد ہوا وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ، جس نام کی تسبیح کرنی ہے نا وہ کافروں کے لیے حسرت ہے، وہ حسرت ہے، وہ نام حسرت ہے۔ پہلی آیت، پہلی خصوصیت، اسی لیے وہ آیت میں نے پڑھی تھی، حسرت کرنے والی ہے۔ دوسری خصوصیت فرمایا کہ اہل یقین کی طرح سے سنیے گا اس آیت کو، میں آیت نقل کر رہا ہوں، ترجمہ سنا رہا ہوں۔ دوسری خصوصیت جس نام کی تسبیح کرنی ہے، قرآن خود بتا رہا ہے آیت نمبر 51 پڑھیے، فرمایا انہو لحق الیقین فسبح بسم ربک العظیم، وہ جو نام ہے وہ نام کیسا ہے؟ تو قرآن کہہ رہا ہے وہ نام ایسا ہے کہ اس نام میں شک نہیں کیا جاتا، وہ یقین ہی یقین ہے، بلکہ وہ نام حق الیقین ہے، اس پر شک نہیں کیا جاتا، شک نہیں کیا جاتا، شک نہیں کیا جاتا۔ اچھا اگر کوئی اللہ کے اس نام پر شک کر لے تو کیا ہوتا؟ تو ذرا سن لیجئے کیا ہوتا ہے۔ میں نہیں، بڑے بڑے علماء نے نقل کیا، شیخ مفید نے اپنی عمالی میں اور دیگر علماء نے نقل کیا کیا ہوتا ہے۔ اب سنیے گا، فضائل جو یہاں سے پڑھے جا رہے ہیں نا، انہیں صرف سننا نہیں ہے بلکہ اپنے دل سے قبول بھی کرنا ہے، منزل تسلیم پہ جا کے قبول کرنا ہے۔ کیوں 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 ایسا کیوں ہے؟ پڑھیے، شیخ مفید جیسے عالم نے اس روایت کو نقل کیا، قیامت کے میدان میں، اب میں صرف روایت نقل کر رہا ہوں، آپ پر چھوڑ رہا ہوں، جیسے سننا ہوگا ویسے سنیے گا۔ فرماتا ہے قیامت کے میدان میں ایسا بندہ بھی قبر سے اٹھے گا کہ جس کی گردن میں ایک توق ہوگا، توق میں 300 کاٹے ہوں گے، ہر کاٹے پر ایک شیطان بیٹھا ہوگا، اور وہ شیطان ایسے بندے کے منہ پہ تھوک رہا ہوگا۔
जब इस तरीके से कब्र से निकलता हुआ बंदे को देखेंगे तो अहले महशर लरज उठेंगे और वो लरस के पूछेंगे, खुदाया ये कौन है जिस पर ये अजाब नाजिल हो रहा है? सुनिएगा और बेदारों के सुनिएगा, ये कौन आ रहा है जिस पर ऐसा अजाब नाजिल हो रहा है? जवाब मिलेगा, ये वो आ रहा है जो दुनिया में अली के फजाइल में शक कर रहा है। اللهم صل على محمد وآل محمد अभी सुनिए, मैं इस मंजिल पर जरा रुकना चाहूंगा क्योंकि ये इस मजलिस का तबर्रुक है आज हमारी तरफ से। यकीन अली को, अली हक्कुल यकीन, अली यकीन ही यकीन है। और अली जैसा यकीन किसका? वो इब्राहिम थे कि जिनके लिए कुरान ने कहा वो कज़ालिक नुरी इब्राहिम मलकूत السماوات والارض ليكون من الموقنين, सूरह मुबारक अनाम पढ़िएगा और आयत मिल जाएगी कि इब्राहिम के लिए कुरान ने कहा कि यूं हमने इब्राहिम की नजरों से पर्दे हटाए कि इब्राहिम को जमीन के भी मलकूत दिखला दिए और आसमानों के भी मलकूत दिखला दिए। किस लिए दिखलाया? इसलिए दिखलाया ताकि इब्राहिम भी यकीन वालों में से हो। रवायत नहीं आया था, फिर अर्ज कर रहा हूँ, इब्राहिम यकीन वालों में से हैं। क्या मतलब यकीन? अब मैं मिसाल के तौर से अभी यहाँ मजलिस पढ़ रहा हूँ, अभी कुछ मोमिनीन चले आए तो कहा जाएगा ये मोमिनीन भी सामईन में से हो रहे हैं। इसका मतलब अब पहले से कुछ सामईन मौजूद हैं कि जिनमें ये शामिल हो रहे हैं। इब्राहिम के लिए कुरान कह रहा है कि इब्राहिम को जमीन और आसमान के मलकूत इसलिए दिखलाए ताकि इब्राहिम भी यकीन वालों में से हो जाए। इसका मतलब है मानना पड़ेगा इब्राहिम से पहले कुछ यकीन वाले मौजूद हैं जिनमें इब्राहिम को शामिल किया जा रहा है। लेकिन बात तो इससे आगे है साहब, बात तो इससे आगे। एक अच्छा, ये एक बात, हर दो और दो को चार कहने वाला इस आयत को पढ़कर ये नतीजा निकाल सकता है कि इब्राहिम से पहले कुछ यकीन वाले मौजूद थे। लेकिन कैसे यकीन वाले मौजूद थे? अब ये भी बात, हर दो और दो को चार कहने वाला बड़ा लॉजिकली कंक्लूजन निकालने वाला इस बात तक पहुंच सकता है कि कुरान कह रहा, मैं नहीं कह रहा, जब इब्राहिम की नजरों से हिजाबात हटे तो इब्राहिम के यकीन में इजाफा हुआ। जबी तो कुरान कह रहा है कि इब्राहिम ले यकूना मिनल मुकिनीन, इब्राहिम यकीन वालों में से हो जाए। यानी एक बात समझ में आई, इब्राहिम वो हैं कि जब उनकी नजरों से हिजाबात हटते हैं तो इब्राहिम के यकीन में इजाफा हो जाता है। कुरान फर्क बता रहा है एक शिया में और शियों के इमाम में। वो इब्राहिम थे, कुरान ने हजरत इब्राहिम को शिया कहा है, वइन्ना मिन शियतिहि लइब्राहीम, सूरह मुबारक के साफ़ पर इब्राहिम को शिया कहा है। खुदा का शुक्र है कि हमारे ही फिरके का नाम कुरान में मिलता है। अरे साहब ये क्या हो जाए, क्या हो जाए, क्या दीन इख्तियार करें, किस मकतब फिक्र में जाए, सब बातें छोड़ दीजिए। आप ही के बुजुर्गों ने कहा था ना हमारे लिए अल्लाह की किताब काफी है, तो जिस फिरके का नाम अल्लाह की किताब में होगा हमारा ताल्लुक उसी से होगा। हमें वही फिरका चाहिए जिसका जिक्र अल्लाह की किताब में। और एक नहीं, अब ये मेरा मौजू नहीं है, बात से बात निकलती है कहीं और चली जाती है, मैं रुक रहा हूँ इस मंजिल पर। हजरत इब्राहिम को कुरान ने शिया कहा, तो कुरान ने फर्क बताया शियों में और शियों के इमाम में। इब्राहिम कौन? जब नजरों से हिजाबात हटे तो इब्राहिम के यकीन में इजाफा हो गया। अरे क्या मुकाबला कीजिएगा किसी दो कौड़ी के, किसी ऐरे गैरे नथु खैरे, क्या मुकाबला किसी से मेरे मौला का, क्या मुकाबला इब्राहिम जैसे नबी तक, इब्राहिम जैसा नबी तक मेरे मौला से मुकाबला नहीं कर सकता। वो इब्राहिम थे, इब्राहिम कि जिनकी नजरों से पर्दे हटे तो उनके यकीन में इजाफा हो गया। और ये अली हैं, अली जो कायनात की आंखों में आगे डाल के कह रहे लोगों से फलगता माजद तो यकीन है, अगर अली की नजरों से हिजाबात हटा भी दिए जाए अली के यकीन में जर्रा बराबर भी इजाफा।
एक सलावात पढ़ें आप हज़रात मोहम्मद वाले। وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينِ اس میں یقینی یقین شک نہیں کیا جاتا اللہ کے اس نام میں شک نہیں ہوتا کیوں نہیں شک ہوتا اللہ کے اس نام میں کیا آخر وجہ کیا ہے سبب کیا ہے تو مجھے ایک بات بتائیے قرآن کیا ہے اب دیکھیں شک کی بھی دو قسمیں میں آپ کی خدمت میں عرض کروں عربی زبان میں شک کے لیے دو لفظ آتے ہیں ایک ہے شک شک خود عربی زبان کا لفظ ہے اور ایک ہے ریب ریب بھی شک کو کہتے ہیں شک بھی شک کو کہتے ہیں لیکن ریب میں اور شک میں کیا فرق ہے تو وہ شک جو زبان تک آ جائے وہ شک ہے اور وہ شک جو دل کے کسی کونے میں کروٹے لے رہا ہو وہ کیا ہے وہ ریب ہے اچھا مجھے ایک بات بتائیے قرآن میں اگر کوئی شک کرے تو کیا ہوتا ہے آپ بتائیے چلیے یہ تو کافر ہوتا ہے کیوں کافر ہوتا ہے قرآن میں شک کرنے والا آپ کہیں گے صاحب قرآن خود کہہ رہا ذالک الکتاب لا ریب فیہ اس کتاب میں شک نہیں ہوتا یہ وہ کتاب ہے جس میں شک کر گزر ہی نہیں ہے جو قرآن میں شک کرتا ہے وہ قرآن کی آیت کا انکار کرتا ہے اور آیت کا انکار کرنے والا اب دیکھیں یہ فتوہ آپ سب نے مل کر دیا جو قرآن میں شک کرے وہ کافر ہے رک کر ایک جملہ کہہ دوں جو قرآن میں شک کرے وہ تو کافر ہوا جا رہا ہے تو جو قرآن لانے والی کی نبوت میں شک کرے صلوات پڑھیں آپ حضرات محمد و آل محمد اب جیسا قرآن ہے ویسے علی ہے کہ نہیں تو قرآن اگر لا ریب ہے تو علی کو بھی لا ریب ہونا چاہیے بھئی جیسا قرآن ہے ویسے علی وہ معجزہ ہے تو یہ معجزہ ہے وہ منصوص من اللہ ہے تو یہ منصوص من اللہ ہے جیسا قرآن ہے ویسا میرا مولا ہے وہ قرآن سامع تو یہ قرآن ناطق تو جو قرآن میں شک کرے اب پھر میں بہت آہستہ پڑھوں گا مجھے تو آہستہ پڑھنا ہے لیکن خدا کرے کہ وہی سمجھے کہ جسے سمجھنا ہے میں بہت آہستہ سے پڑھوں گا جو قرآن میں شک کرے اس کا حال تو یہ ہو رہا ہے تو جو علی میں شک کرے اچھا مجھے ایک بات بتائی جو رسول کی رسالت پر ایمان نہ لائے وہ کیا ہوتا ہے بولیے بولیے کیا ہوتا ہے کیا ہوتا ہے جو رسول پر ایمان نہ لائے وہ کافر زیارت غدیر پر زیارت غدیر روز غدیر کی خاص زیارت مخصوص زیارت جو ہمارے اور آپ کے دسویں امام علی النقی علیہ السلام پڑھئے پڑھئے وہ زیارت پڑھئے بالخصوص غدیر کے دن وہ زیارت ضرور پڑھا کیجئے جہاں تک میرا ناقص مطالعہ واحد زیارت ہے جس میں 100 سے زیادہ آیتیں موجود ہیں وہ زیارت کی زیارت ہے قرآن کی قرآن ہے تفسیر کی تفسیر ہے تاریخ کی تاریخ ہے امیر المومنین کے فضائل کے فضائل ہیں واحد زیارت جہاں تک میرا ناقص مطالعہ اس حقیر و فقیر کا وہ زیارت غدیر تو جو قرآن میں شک کرے وہ کافر جو رسول پر ایمان نہ لائے وہ اب زیارت غدیر میں نہیں کہہ رہا زیارت غدیر کہہ رہی ہے امیر المومنین کو سلام میں پھر کہہ رہا ہوں بہت آہستہ پڑھوں گا خدا کرے جسے سمجھنا ہو وہی سمجھے امیر المومنین کی ذریعے کے سامنے کھلے ہو کر حکم ہے کہ غدیر کے دن پڑھو من شاک فیکا ما آمن الرسول الامین من شاک فیکا ما آمن الرسول الامین من جیسا قرآن لا ریب ہے ویسے ہی علی لا ریب ہے جو قرآن میں شک کرے وہ کافر جو علی میں شک کرے وہ کیا ہے زیارت غدیر کہہ رہی ہے من شاک فیکا ما آمن الرسول الامین اے علی جو آپ میں شک کرے وہ ایسا ہے جیسا رسول پر کبھی ایمان ہی نہیں لایا اللہ صلوات پڑھیں آپ حضرات محمد و آل محمد ابھی میں وجہ بتا رہا ہوں کہ ایسا کیوں ہے ابھی وہ وجہ بھی ابھی آج ہی کی مجلس میں وہ وجہ بھی آ جائے گی وہ ایسا کیوں ہے اچھا لیکن آئیے ذرا قیامت کے میدان ہی کی جو روایات وارد ہوئی ہیں اس میں دیکھیں امیر المومنین میں شک کرنا قرآن کہہ رہا ہے یہ نام جس نام کی تسبیح کرنی ہے وہ یقینی یقین ہے اس میں شک نہیں ہوتا تو اگر کوئی شک کرتا ہے تو کیا ہوتا ہے پڑھئے
आयतुल्ला सईद अहमद मुस्तनद की किताब अल कतरतु मिन बिहार जाविर से जिनकी मजलिसें उनका जिक्र भी हो जाए और तस्बीह इस मौजू का थोड़ा बहुत हक भी अदा हो जाए हमारे और आपके चौथे इमाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहि सलाम थोड़ा मुझे इश्तबा हो रहा है बहरहाल कुल्लुना मोहम्मद है सब के सब मोहम्मद है चौथे इमाम या पांचवें इमाम बहरहाल इश्तबा हो रहा है लेकिन जाबिर से फरमाया कि रोज़े महशर जब जनाब सैयदा शफात करेंगी तो क्या मंजर होगा। अब सुनिएगा कि बीवी बिल मफहूम रवायत नकल कर रहा हूँ बड़ी मशहूर रवायत है और इसे पढ़ा जाना चाहिए और बार बार पढ़ा जाना चाहिए ताकि हमारे बच्चों के दिमागों में ना उनके अकायद इतने मजबूत हो जाएँ कि जनाब सैयदा के हक़ शफात पर कोई बच्चा शक ना करे। सैयदा शफात करेंगी तो कैसे शफात करेंगे ये मजबूत गिरा बन जाए दर्स ऐसा हो कि गिरा बन जाए बार बार पढ़ी जानी चाहिए दिमागों में फीड हो जाए ये रवायत जाकर कि इमाम ने फरमाया कि रोज़े महशर जब जनाब सैयदा आएंगी और फिर दर जन्नत तक पहुँचेंगी तो बीबी रुक जाएंगी और फिर खुदा पूछेगा फातिमा आप क्यों रुक गई तो जनाब सैयदा कहेंगी खुदाया आज मैं अपना मर्तबा तेरे नज़दीक देखना चाहती हूँ। खुदा कहेगा फिर जाइए वापस जाइए मैदान महशर में और जिस किसी ने आपकी मोहब्बत में किसी को पानी पिलाया है आपकी मोहब्बत में किसी को खाना खिलाया है आपकी मोहब्बत में किसी को लिबास बनाया है उसे अपने साथ लीजिए और लेकर जन्नत की तरफ बढ़िए। रवायत ये कहती है कि बीबी अपने सारे शियों को मोहब्बों को लेकर ऐसे अरसे महशर से चुनेंगी और फिर लेकर जो है वो जन्नत की तरफ बढ़ेंगी और रवायत कहती है जब ये बीबी जनाब सैयदा के शिया दर जन्नत पर पहुंच जाएंगे तो ये भी रुक जाएंगे। खुदा पूछेगा आप क्यों रुक गए तो ये कहेंगे आज हम भी तेरे नजदीक अपना मर्तबा देखना चाहते हैं। खुदा इनसे कहेगा फिर आप भी वापस जाइए और जिस किसी ने फातिमा की मोहब्बत में आपको खाना खिलाया है फातिमा की मोहब्बत में आपको पानी पिलाया है फातिमा की मोहब्बत में आपको लिबास बनाया उसका हाथ थामिए और हाथ थाम कर अपने साथ जन्नत में लेकर जाइए। इमाम फरमाते हैं हमारी जद्दा अरसा महशर से अपने चाहने वालों को यूं चुन लेंगी जैसे एक परिंदा खराब दानों में से अच्छे दानों को चुन लेता है। अल्लाह सलामत रखे अल्लाह आपको सलामत रखे اللهم صل على नहीं मैंने रवायत पढ़ी है दूसरे अब वो जुमला अब आने वाला हमारी जद्दा अरसा महशर से अपने चाहने वालों को ऐसे चुनने से परिंदा खराब दानों में से अच्छे दानों को चुन लेता अभी भी अपने चाहने वालों इमाम ने फरमाया उस दिन जनाब सैयदा इस कसरत से शफात करेंगी इस कसरत से शफात करेंगी बेमफहूम रवायत नकल कर रहा हूं इस कसरत से शफात करेंगी कि सिवाय मुशरिक के काफिर के नासबी के और शक्की के जैसे सुनना चाहे वैसे सुने सिवाय मुशरिक के काफिर के नासबी के और शक्की के शक्की के शक्की के कौन सा वाला शक यहाँ वुजू वाले शक की बात नहीं हो रही है अली के फजाइल में शक करने अगर नमाज के रकतों में शक और वजू में शक से आदमी शफात से महरूम हो जाए तो फिर किसकी शफात होगी नाम बजेंगे नाम बजेंगे बहरहाल एक सलावत पढ़े तो मैं अर्ज करूं पर मोहम्मद वजह भी मैं अभी बयान करूंगा कि वो क्यों है बहरहाल अजीजान गिरामी फिर जब ये दो खसूसियात बयान कर दी तब अल्लाह ने अपने नाम की तस्बीह करने का हुक्म दिया। कल की गुफ्तगू परिंदों के हवाले से हुई थी अभी हम आसमान पर ही परवास कर रहे हैं हम आसमान ही पे रुकेंगे कल परिंदों पे गुफ्तगू हुई थी आज जरा सुनिए आसमान में फरिश्ते भी और फरिश्ते भी तस्बीह कर रहे हैं फरिश्ते कुरान उनके लिए कह रहा भाई सब्बहूना बिहम्द रब्बिहिम वयस्तग़फिरूना लिमन फिल अर्ज़ फरिश्ते हम्द के साथ अपने परवरदिगार की तस्बीह कर रहे हैं और ज़मीन पर बसने वालों के लिए इस्तग़फार कर रहे हैं अभी किन के लिए कर रहे हैं ये अभी मैं बयान करूंगा अभी वो बात आएगी लेकिन बहरा फरिश्ते हम्द के साथ अपने परवरदिगार की तस्बीह कर रहे हैं हम्द के साथ अपने क्या है तस्बीह फरिश्तों की ज़मीन ता आसमान ऐसी कोई जगह नहीं है जहाँ कोई मलक ना हो
कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ कोई फरिश्ता ना हो, हर जगह फरिश्ते हैं, फरिश्ते तस्बीह कर रहे हैं। क्या है फरिश्तों की तस्बीह, तो सुनिए क्या है फरिश्तों की तस्बीह। ये भी फरमाइश हुई है खुतबा पढ़ने की, तो एक मुख्तसर सा खुतबा है अमीरुल मोमिनीन का, उसी में मौला ने बताया है कि फरिश्तों की तस्बीह क्या है। वो खुतबा सुन लीजिए, मुख्तसर सा खुतबा है, उसी में ये तस्बीह भी सुनिए फरिश्तों की क्या है। एक सलावत पढ़ने पहले उससे पहले किताब का नाम है मिआत व मनाकिब, जहाँ ये खुतबा मौजूद है। अमीरुल मोमिनीन मिंबर पर आए, उनकी तरफ देखा, गुफ्तगू शुरू की, इसी में मौला ने बताया कि फरिश्तों की तस्बीह क्या है। मौला फरमाते हैं वल्लाहि लक़द खल्लफ़नी रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वाले फ़ी उम्मते व अना खलीफ़तुहु व अना हुज्जतुल्लाहि अलैहिम इन्ना वलायती लतलज़मु अहलस समाए कमा तलज़मु अहलल अर्द इन्नल मलाइका ला ततज़ाकरु फ़ज़ली व ज़ालिका तस्बीहुहा इंदल्लाह अय्युहन नास इत्तबिऊनी अहदाकुम व ला ताख़ुज़ू यमीनन व शिमालन फ़तज़िल्लू अना क़ाइदु शीअती इलल जन्ना व सायिक़ु अ إلى النار أنا سيف الله على أعدائه ورحمته على أوليائه أنا مولى المؤمنين والمتقين ومولاهم وأميرهم وأنا والحسن والحسين وتسعة من بلد الحسين خلفاء الله في أرض وأمناه على بريته وحجة الله عليهم بعد نبيه. اب اس کا ترجمہ میں صرف اتنا حصہ پڑھا ہے کہ جس میں وہ تسبیح کا ذکر ہے وہ ترجمہ سنیے, اور بہرحال فرشتوں کی تسبیح क्या है अमीरुल मोमिनीन ही की ज़बानी सुनिए। मेरा मौला सबकी तरफ देखकर कहता है वल्लाहि लक़द खल्लफ़नी रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कसम खुदा की रसूलुल्लाह ने मुझे अपना खलीफा बनाया, व अना हुज्जतुल्लाहि अलैहिम बाद नबी, मैं रसूल की उम्मत पर रसूल के बाद रसूल का खलीफा हूँ। अब मेरी तरफ देखिएगा, मैं सिर्फ इशारा करूंगा, आप समझ जाइएगा। मौला का जुमला है, मैं इबारत पढ़ूंगा, तर्जमा नकल करूंगा, मेरी तरफ देखते रहिएगा। मौला फरमाते हैं अय्युहन नास इत्तबिउनी वला ताखुज़ू यमीनन व शिमालन फतज़िल्लू, ए लोगों मेरी तरफ देखिएगा बहुत तवज्जो, अय्युहन नास इत्तबिउनी वला ताखुज़ू यमीनन व शिमालन फतज़िल्लू, ए लोगों मेरी पैरवी करो और देखो दाएं बाएं मत होना, नहीं तो गुमराह हो जाओ। इत्तबेउनी मेरी पैरवी करो, दाएं बाएं मत होना, नहीं तो गुमराह हो जाओ। क्यों पैरवी करें मौला आपकी? मौला ने बताया अना रहमतुल्लाह अला औलियाही व सैफुहु अला आदाही, खुदा के दोस्तों के लिए खुदा की रहमत में हूँ और खुदा के दुश्मनों के लिए खुदा की तलवार में हूँ। फरमाते हैं अना काइदु शीअती इलल जन्ना, मैं अपने शियों की कयादत करके उन्हें जन्नत ले जाने वाला हूं। अभी जुमला याद रखिएगा, तस्बीहात अरबा पे जब हम गुफ्तगू करेंगे कि सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, अभी इसकी तफसीर आएगी और वहां पर हम ये बात आपकी खिदमत में पेश करेंगे कि चार तस्बीहों से अल्लाह चार आलम बनाएगा, वहां पर ये बात आ जाएगी, इसकी तफसीलात आ जाएंगी कि मौला क़यादत करेंगे क़यामत के मैदान में अपने शियों की, तो कैसे करेंगे। अच्छा क़यादत, लफ्ज़ क़यादत से आप क्या समझते हैं? कायद, आगे आगे चलता है, जिनकी क़यादत की जाती है वो ऐसे ही क़यादत होती है। तो जब अपने दोस्तों की बात आई तो अली ने कहा अना काइदु शीअती इलल जन्ना, लेकिन जब दुश्मनों की बात आई तो मौला अब वहां लफ्ज क़यादत इस्तेमाल नहीं कर रहा। तवज्जो, लफ्ज क़यादत, दुश्मनों की क़यादत नहीं होती। क्या किया जाएगा अली के दुश्मनों को कयामत के मैदान में? अली क्या हल करेंगे? जो दोस्त हैं, जो चाहने वाले हैं, उनकी तो कयादत करेंगे, अली आगे आगे, उनके चाहने वाले पीछे पीछे। फिर मौला अपने दुश्मनों का जिक्र आया तो फरमाते हैं वह अना साइक़ु अदाई इलन नार,
اب ایک لفظ ہے سائق، اب دیکھیے ترجمہ قرائن کے مطابق کیا جاتا ہے، اور اہل علم کے بارگاہ میں جو ترجمہ میں کرتا ہوں وہ میں نے پیش بھی کیا ہے اور علماء سے دلیل بھی لے لی کہ ہاں قرائن کے اعتبار سے ترجمہ ایک دم صحیح ہے، دشمنوں کے لیے یہی ترجمہ، اس سے بہتر ترجمہ امیر المومنین کے دشمنوں کے لیے میرے پاس نہیں ہے۔ جب دوستوں کی بات آئی تو فرمایا انا قائد شیعتی للجنہ، میں اپنے شیعوں کی قیادت کرتے ہوئے انہیں، قائد آگے آگے ہوتا ہے جس کی قیادت ہوتی ہے وہ، جب دشمنوں کی بات آئی تو فرماتے ہیں وانا سائق و عدائی للنار، کیا مطلب؟ آپ اس بات کو مجھ سے بہتر سمجھیں گے، آپ نے دیکھا جب کوئی شخص اپنے جانوروں کو لے کے جاتا ہے تو جانوروں کی قیادت نہیں کی جاتی، جانوروں کو ہکایا جاتا ہے۔ توجہ، جانوروں کو ہکایا جاتا ہے، ہکایا جاتا ہے۔ مولا فرما رہے انا قائد شیعتی الی الجنہ و سائق عدائی الی النار، میں قیادت کر کے اپنے شیعوں کو جنت بھیجنے والا ہوں اور ہکا کر اپنے دشمنوں کو جہنم رسید کر۔ اللهم صل على محمد، کوئی اعتراض نہ کرنا، آپ کی خدمت میں عرض کروں یہ سب الحمدللہ بہت وزنی دلائل ہیں، ہر بات کے پیچھے دلائل بہت ہیں، آپ اس سے بے فکر رہیے، دلائل بہت ہیں۔ مومن طاق، یہ جو ترجمہ میں نے ایسے تھوڑی نہ کیا، مومن طاق، مومن طاق بہت بڑا نام ہے ہمارے یہاں، ہمارے اولاد کے چھٹے امام، امام جعفر صادق علیہ السلام کہ ایک صحابی ہیں، نام ہے مومن۔ اب ایک بات سے بات نکلتی ہے، ایک بات سے دوسرا باب کھلتا ہے، بہرحال سن لیجئے۔ امام کے صحابی ہیں مومن طاق، بہت زبردست مناظر تھے اور ان کی شہرت ہی اسی لیے تھی کیونکہ دشمنان آل محمد کو چھوڑتے اوڑتے نہیں تھے، چوراہے پہ کھڑے ہو کے دشمنان آل محمد کو ذلیل کرنے والے مومن طاق۔ ان کو امام نے خاص اجازت دی ہوتی، وہ زمانہ ولو تقیہ کا تھا، اپنے سارے دوستوں کے لیے الگ معاملات ہیں، مومن طاق کے لیے اور ہشام اپنے حکم کے لیے، ان کے لیے معاملات مختلف ہیں۔ یہ دیکھیں سب کا اپنا کام ہوتا ہے، سب اپنے اپنے فریضے کو ادا کرتے ہیں، تو مومن طاق۔ اچھا یہ بھی سن لیجئے کہ یہ طاق یہ کیوں کہا جاتا ہے، یہ ان کے نام میں مومن طاق، یہ طاق کا مطلب کیا ہے؟ اجن طاق جو ہے وہ کوفے کے پاس ایک علاقہ تھا کہ جہاں پر ان کی دکان تھی، اور یہ بڑے مشہور کاروباری تھے اور ان کے بارے میں شہرت تھی کہ پورے عراق میں یہ بات مشہور تھی، کوفے میں یہ بات مشہور تھی کہ مومن طاق کی دکان پہ جانا تو سنبھل کے جانا، اس لیے کیونکہ وہاں کھوٹا سکہ چلتا نہیں ہے۔ سکہ اگر نقلی ہوگا تو مومن طاق سے نہیں چھپے گا۔ آپ سوچئے کوفے میں مومن ہیں، پل صراط پر امیر المومنین ہوں گے، جب کوفے میں مومن سے کھوٹا سکہ نہیں چھپتا تو پل صراط پر امیر المومنین سے کھوٹا ایمان کوئی کیسے چھپا لے؟ جانا تو خبر ہے مومن طاق۔ ایک مرتبہ یہ گزر رہے تھے، اب سنیے جو میں نے ترجمہ کیا نا، سائق و عدائی دشمنوں جانوروں کو ہکایا جاتا ہے، تو جانور کہاں سے میں لایا، یہیں سے لایا۔ مومن گزر رہے تھے، اب ایک بہت بڑا نام ہے اس زمانے کا، آپ سمجھ جائیے گا، لوگوں کا بنایا ہوا امام۔ ہمارے ممبر بڑے پاک ہیں، اب سمجھ جائیے گا، میں اپنی زبان کے ذائقے کو خراب نہیں کرنا چاہتا، پیارے پیارے نام ابھی زبان پر ہیں، اپنے ذائقہ میں بدلنا نہیں چاہتا۔ آپ سمجھ جائیے گا، لوگوں کا بنایا ہوا امام اس زمانے، تو گزر رہے تھے، کہا مومن سے، کہا مومن تم رجعت پر ایمان رکھتے؟ رجعت مجبوری لفظ آتا ہے تو اس کی تشریح کی ضرورت پڑ جاتی ہے، رجعت کسے کہتے ہیں؟ ہمارے بنیادی عقائد میں سے ہے، میرے بزرگ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، میرے ہمسن و کمسن برادران غور سے سنیں، رجعت کسے کہتے ہیں؟
रजात कहते हैं, रजात कहते हैं पलटने को। हमारा बुनियादी अकायद में से कि ये दुनिया उस वक्त खत्म नहीं होगी जब तलक हमारे मासूमीन हमारे इमाम दुनिया में वापस पलट के नहीं आ जाएंगे। अल्लाह उस वक्त तक इस दुनिया को खत्म नहीं करेगा, इस प्लैनेट अर्थ को, जब तलक अपनी मासूम हुज्जतों को इस रूए जमीन पर हुकूमत करते हुए नहीं देख लेता। एक एक इमाम हमारा पलट कर दुनिया में वापस आएगा। और ये वो चीज़ है कि जो हम ज़ारतों में दुआओं में बार बार पढ़ते हैं, ज़ारत वारिसा जो कि इतनी मशहूर है, आप सब पढ़ते होंगे, उसमें आप ये बात कहते हैं कि वबियाबिकुम मुकिन, ऐ मेरे मौला मौला हुसैन, मैं आपके पलट के आने पर यकीन रखता हूँ। भाई यकीन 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 आले मोहम्मद के मामले में यकीन ही यकीन चाहिए। आपके पलट के आने पर यकीन रखता हूं। देखिए रजात पर यकीन इतना सख्त है कि इमाम ने फरमाया वो हमारा शिया नहीं है जो रजात पर यकीन ना रखता हूं। और रजात मैं आपकी हदन अर्ज करूं, बहुत सारी आयतें हमारे यहाँ, मैं अभी आयतें गिनवाने पर आऊं तो तकरीबन 200 से ज्यादा आयतें गिनवा सकता हूँ रजात के मौजूद। और हदीसें गिनवाने पर आऊं तो शेख हुर्र आमली रहमहुल्ला जैसे जलीलुल कद्र आलिम दीन का जुमला है कि जितनी हदीसें रोजमर्रा के अहकामात पे वारिद नहीं हुई हैं उससे ज्यादा हदीसें रजात के मौजू पर मौजूद हैं। इमामों का दुनिया में पलट कर आना, बहुत सारी आयतें, मैं उन आयतों को कि अल्लाह मिसाल के तौर पे हर उम्मत से एक फौज को महसूर करेगा बुलाएगा तो कयामत के मैदान में तो सब बुलाए जाएंगे। हर उम्मत से एक एक फौज कहाँ उठाई जाएगी, वो रजत का मौका है कि जब उठाई जाएगी। एक आयत मिसाल के तौर पर सुन लीजिए कि आप पढ़ते हैं सूरह मुबारक मुद्दसर, आपके जहन में होगी ये आयत कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ए मुद्दसर उठिए, रसूल से कहा जा रहा है उठिए उठिए, कुम कयाम कीजिए, फनजर और डराइए। अब कुम के दो माने, एक माना तो बुलंद होना खड़ा हो जाना और दूसरा माना है तलवार लेकर कयाम करना। मुझे बताइए उहद में रसूल मौजूद है, खैबर में रसूल मौजूद है, बद्र में रसूल मौजूद है, खंदक में रसूल मौजूद है, हर मैदान में रसूल हैं तो, लेकिन ना उहद में रसूल ने तलवार चलाई, ना खैबर में रसूल ने तलवार चलाई, ना खंदक में रसूल ने तलवार चलाई। रसूल तो हैं। अब ये जो बात मैं अकीदा बयान कर रहा हूँ इसका ताल्लुक खालिसतन मजहब आले मोहम्मद से, तो खालिसतन बस अपनों के लिए ये बात है। रसूल मैदान में हैं तो, लेकिन किसी मैदान में रसूल ने तलवार, अरे रसूल को तलवार चलाने की जरूरत भी क्या थी, रसूल का नफ्स बन के अली उहद में भी लड़ रहे थे, खैबर में भी लड़ रहे थे, खंदक में भी लड़ रहे थे, लेकिन रसूल ने खुद कयाम नहीं किया। अब ये रवायात आले मोहम्मद के मुताबिक ये आयत कब के लिए है, तो जाबिर ही से रवायत है कि पांचवें इमाम ने फरमाया ये आयत रजात के मौके के लिए। रजात में कई कानून टूटेंगे, दुनिया में मासूम से जो भागता था मासूम छोड़ देते थे, अभी नस्ल में इसके कोई मोमिन आने वाला है 70 नस्लों में, मोमिन कोई है सुलम है वो मासूम छोड़, रजात में अब किसी मोमिन के आने की गुंजाइश नहीं होगी। वहां मामला वही होगा जो कल अर्ज किया था कि फाइनमा कुंतुम, तुम जहां भागोगे तजदूनी, वहां तुम बाद में पहुंचोगे मुझे पहले पाओगे, ये बात कल गुजर चुकी है, वहां छोड़ा ओड़ा नहीं जाएगा। तो ये कानून बदलेगा रजात में। और दूसरा कानून रवायात आले मोहम्मद के मुताबिक, अहदीस आले मोहम्मद के मुताबिक ये कानून बदलेगा दुनिया में। रसूल रहमतुल्लाह अलैहि दुनिया में रसूल ने किसी मैदान में हर मैदान में मौजूद रहे मगर तलवार नहीं चलाई, रजात में ये कानून भी टूटेगा। रजात में रसूल के हाथों में तलवार होगी, खुदा करे अब ये बात निकल आई है दरवाजा खुल गया है, खुदा करे जो जुमला पहुंचाना चाह रहा हूँ वो जुमला पहुंच जाए रजात में। अब मेरे पास आयात बहुत सारी हैं, रवायात बहुत सारी हैं, मैं नहीं पढ़ रहा सिर्फ खुलासा नकल कर रहा हूँ जिसे अब तफसीलात में क्योंकि जाने का मौका नहीं, मुझे तस्वीर के मौजू पर पलट कर आना है, बात से बात निकलती चली जा रही है। रजात में रसूल के हाथों में तलवार होगी, रसूल के हाथों में तलवार होगी, रसूल तलवार चलाएंगे, किस पर चलाएंगे, रसूल के हाथों में तलवार होगी किस पर चलाएंगे, दुनिया में अली ने नबी के लिए तलवार चलाई है, तो एक एक आदमी मेरे साथ जुड़ जाए, दुनिया में अली ने नबी के लिए तलवार चलाई है, रजात में नबी अली के लिए तलवार चलाएंगे,
یہ لفظ بدل کے کہہ دوں، دنیا میں علی نے محمد اور رسول اللہ کے منکروں پہ تلوار چلائی ہے، رجعت میں رسول علی ولی اللہ کے منکروں پہ. اللہم صل علی محمد وآل محمد. کسی کو تفصیلات دیکھنی ہو، تفصیلات موجودہ مراجع میں سے ایک ہیں، آیت اللہ شیخ صنف، اتنی زخیم کتاب ہے ان کی، اسی موضوع پر، رجعت کے موضوع پر، وہ پڑھ لیں، تفصیلات وہاں پہ مل جائیں گی. بہرحال عزیزان گرامی، میں یہ کیوں سنا رہا تھا، میں واقعہ مومن طاق گزر رہے ہیں جانور، یاد بھولے تو نہیں آپ حضرات، جانوروں کو حکایا جاتا ہے، تو جو انسانوں کو بنائے امام ہیں اس نے مومن سے کہا کہ مومن رجعت پر ایمان رکھتے ہو؟ مومن نے کہا الحمدللہ یقین رکھتا ہوں. کہا اچھا اگر یقین ہے تو 10,000 دینار مجھے قرضے کے طور پر دے دو، جب رجعت میں آنا تو مجھ سے واپس لے لینا. دیکھئے یہ طنز کیا ہے، اب اس طنز کا جواب بھی سن لیجئے. مومن طاق ہی ہوئی، مومن طاق ہوئی نا، رجعت ہوئی، مجھے ابھی 10,000 دینار دے دو قرضے کے طور پر، رجعت میں آنا تو واپس لے لینا. اب دیکھیں آپ سے مثال کے طور پر، میں نے کچھ پیسے لیے قرضے کے طور پر، میں کہا آؤں گا لوٹا دوں گا، اب میں اپنی صورت میں آؤں گا تب ہی تو آپ مجھے پہچان پائیں گے، مانگیں گے. اگر خدا نخواستہ میری صورت ہی بدل گئی، آپ پہچانیں گے کیسے؟ پیسے کس کو دیئے تھے، واپس کس کے لینا ہے؟ تو کہنے لگے کہ مومن مومن طاق، اس وقت ان کا نام مومن نہیں پڑا تھا، مومن بھی اسی واقعے کی وجہ سے پڑا ہے، ان کا نام لے کر عرفیت ان کے مومن ہوں اسی واقعے کی وجہ سے. کہا کہ جو ہے وہ ان کا نام لے کر کہا کہ مجھے 10,000 دینار دے دو قرضے کے طور پر، ادھار دے دو، جب رجعت میں آنا تو واپس لے لینا ہے. تو انہوں نے پلٹ کے کہا کہ ہاں دے تو دوں، لیکن پہلے گارنٹی دو کہ تم رجعت میں انسان ہی بن کر آؤ گے. صلوات پڑھنے پر محمد و آل محمد. اگر جانوروں کے بھیس میں آگئے تو میں کس سے اپنے پیسے واپس لوں گا؟ میں کس سے واپس لوں گا؟ جب یہ سنا نا تو اس کے اوپر کیا گزری ہوگی. بہرحال اس نے بھی جو ہے وہ غصے کے عالم میں کہا یہ شیطان طاق ہے، طاق وہ رہنے والا شیطان ہے. ہشام ابن حکم چھٹے امام کے پھر بڑے صحابی مناظر، جب ان کو پتا چلا کہ فلاں نے ان کو شیطان کہا ہے، اب ان کے مفہوم کو میں اپنے لفظوں میں پہنچا رہا ہوں، زبان حال سے نقل کر رہا ہوں ان کا مفہوم ہے لفظ میرے، ہشام نے فرمایا مومن طاق اسی وجہ سے، اسی واقعی کی وجہ سے پڑھے یہ نام پڑھا. تو جب پتا چلا نا کہ فلاں نے ان کو شیطان کہا، کہا کہ جس سے وقت کا شیطان شیطان کہہ دے پھر وہ شیطان طاق نہیں ہوتا ہے، مومن طاق ہوتا ہے. ایک صلوات پڑھیں آپ حضرت محمد علیہ وسلم. بات کیا ہو رہی تھی ابھی سنیے، بہت توجہ کے ساتھ سنیے گا. مولا فرما رہے ہیں کہ میں اپنے دشمنوں کو شیعوں کی قیادت کرتے ہوئے جنت لے جانے والا ہوں، دشمنوں کو ہکا کر جہنم بھیجنے والا ہوں. اب سنیے مولا کے جملے، آسمان والوں کی تصویر، آسمان والوں کا ذکر سنیے. مولا فرما رہے ہیں اِنَّا وَلَایَتِي لَا تَلْزَمُ أَهْلَ السَّمَاءِ كَمَا تَلْزَمُ أَهْلَ الْأَرْضِ. میرا مولا فرما رہے ہیں بے شک میری ولایت آسمان والوں پر، لفظوں پر غور کیجئے گا، عمبر عابدی کے لفظ نہیں ہیں، امیر المومنین کے لفظ ہیں، ایک ایک لفظ علی نے جہاں رکھ دیا وہ لفظ اسی کے لیے خلق ہوا ہے. یہ بات جائیں، علی کا کلام کلام کا، امام کا کلام کلام کا امام ہوتا ہے، علی کا کلام کلام میں علی ہوتا ہے، امیر کا کلام کلام کا امیر ہوتا ہے.
अली ने जो लफ्ज इस्तेमाल किए ना उन लफ्जों पे गौर कीजिए, फरमा रहे इन्ना वलायती लतलज़मु अहलस समाए कमा तलज़मु अहलल अर्ज। मौला फरमाते हैं बेशक मेरी वलायत आसमान वालों पर भी वैसे ही लाजिम है जैसे जमीन वालों पर लाजिम है। नहीं आपने गौर नहीं किया, वाजिब नहीं कहा है। नमाज वाजिब है, रोजा वाजिब है, हज वाजिब है, खुम्स वाजिब है, ज़कात वाजिब है, अली की विलायत लाजिम है। जिंदगी जीने के लिए सांसें वाजिब नहीं होती, लाजिम होती हैं। अरे क्या सुन रहा है, सुनिए कभी ऐसे भी सुनिए और इन मौजूदात को भी सुनिए। लफ्ज़ लाज़िम याद रखिएगा, कल हमें पलट के इस लफ्ज़ लाज़िम पर फिर तफसील से थोड़ी और गुफ्तगू करनी है। मेरी विलायत लाज़िम है, लाज़िम है, वाजिब और है, लाज़िम और है। लाज़िम वो है कि जिसके सदक़े में वाजिबात भी कबूल हो जाते हैं। ये लाजिम है जिसने नमाज हमारी वाजिब नमाज को कबूल करवाया है, वाजिब हज को कबूल करवाया है, वाजिब रोजे को कबूल फरमाया। अब सुनिए इन्ना वलायती, मौला फरमा रहे मेरी वलायत आसमान वालों पर भी, फरिश्तों के ऊपर, करूबीन के ऊपर, इन सब पर, हूरों पर, गुलमान पर, मेरी वलायत आसमान वालों पर भी ऐसे ही लाजिम है जैसे जमीन वालों पर। अब सुनिए फरिश्तों की तस्बीह क्या है, कोई ऐसा फरिश्ता नहीं है जो तस्बीह ना कर रहा हो, मगर क्या है तस्बीह। हवाला दे दिया, खुतबा पेश कर दिया, इबारत सुनिए, तर्जमा सुनिए। मेरे तर्जमे में भी कहीं मेरा दखल हो, मेरी तरफ से गलती हो, आप मेरी इस्लाह कीजिए और नहीं तो फिर तस्लीम कीजिए। मौला फरमा रहे इन्ना वलायती लतलज़मु अहलस समाए कमा तलज़मु अहलल अर्ज़। मेरी वलायत आसमान वालों पर भी वैसे ही लाजिम है जैसे जमीन वालों पर लाजिम है। अब फरिश्ते तस्बीह कर रहे हैं तो कैसे तस्बीह कर रहे हैं, फरमाया इन्नल मलाइका ला तदाकरु फज़ली वज़ालिका तस्बीहु इंदल्ला, बेशक फरिश्ते मेरे फजाइल पढ़ते हैं, अल्लाह उसे तस्बीह शुमार करता है। फरिश्ते मेरे फजाइल पढ़ते हैं, मेरे फजाइल का मुजाकिरा करते हैं, एक दूसरे को मेरे फजाइल सुनाते हैं, अल्लाह उसे तस्बीह शुमार करता है। मेरे फजाइल पढ़ते हैं, अल्लाह उसे तस्बीह शुमार करता है। यानी मानना पड़ेगा अली के फजाइल अल्लाह की तस्बीह है। जुड़िए मेरे साथ जरा, अली के फजाइल अल्लाह की तस्बीह है, अली के फजाइल अल्लाह की तस्बीह है, अली के फजाइल अल्लाह की तस्बीह है। मानना पड़ेगा अली के फजाइल अल्लाह की तस्बीह। अब कहाँ गए वो लोग जो कहते हैं अरे कब तक ये फजाइल पढ़े जाएंगे, कितना अली अली किया जाएगा, कब तक ये दावत तहसीन होगा, कब तक ये फजाइल पढ़े जाएंगे। अली के फजाइल अल्लाह की तस्बीह है। आप बताइए तो सही, आपको मसला क्या है, आपको परेशानी क्या है, आपको प्रॉब्लम क्या है, आपको मसला अली के फजाइल से है या अल्लाह की तस्बीह। बताइए तो सही, आपको मसल परेशानी अली के फजाइल से या अल्लाह की। अली के फजाइल सिर्फ अली के फजाइल नहीं है बल्कि अल्लाह की तस्बीह है। अमीर उल मोमिनीन के फजाइल अल्लाह की तस्बीह, जहाँ फजाइल पढ़े जा रहे हैं। और फिर सुनिए फरिश्तों को तो मौला के फजाइल, इंसान बहसे करते हैं कब तक फजाइल पढ़े जाएंगे, कब तक अली अली होगा, कब तक खैबर खंदक सुना जाएगा। फरिश्तों में ये मामलात नहीं पाए जाते। फरिश्ते तो ढूंढ, अब मैं रवायत का मफहूम नकल कर रहा हूँ, ये रवायत आप सबकी सुनी हुई है, बिलमफहूम रवायत नकल कर रहा हूँ। फरिश्ते तो ढूंढते रहते कहीं कोई ऐसी मजलिस मिल जाए जहाँ अली के फजाइल हो रहे हों।
आते हैं और जब यहाँ से वापस लौट कर जाते हैं तो वो फरिश्ते जो ऐसी मजलिसों में नहीं जा पाए, वो जब इन फरिश्तों के पास से अली के फजाइल की खुशबू सूंघते हैं तो पूछते हैं, तुम कहाँ से आ रहे हो कि ऐसी खुशबू आ रही है? तो ये फरिश्ते कहते हैं, जमीन पर कुछ मोमिनीन कहीं जमा हुए थे और मिलकर वो अहले बैत के फजाइल और मनाकिब बयान कर रहे थे। तो वो फरिश्ते, अब वो हमारी तरह नहीं है, वो हमारी, वो फरिश्ते हैं, वो मासूम तीनत है, वो मासूम उनकी फितरत है, वो फरिश्ते हैं, वो इंसानों की तरह ऐसे नहीं करते। अरे ऐसी मजलिसों में गए थे जहाँ फजाइल पढ़े जाते, अरे ऐसी मजलिस में जाते जहाँ कुछ काम की बातें हो रही हो। काम की बात, सबसे बड़े काम की बात वही थी जो रसूल से कहा गया, अगर ये काम ना किया गया वَإِلَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَا, तो कोई जो है वो कार्य रिसालत अंजाम ना दे। तो वो हमारी तरह नहीं है कि कहते हैं ऐसी मजलिस, अरे ऐसी मजलिसों में जाते हैं जहाँ काम की बात है वो, बल्कि वो कहते हैं सर हमें भी वहाँ उस मजलिस में ले चलोगे जहाँ पर फजाइल पढ़े जा रहे थे? तो फरिश्ते कहेंगे नहीं, अब तो वो मजलिस खत्म हो गई है। तो जो फरिश्ते नहीं आ पाए वो उन फरिश्तों से कहते हैं जो आए हैं कि अच्छा अगर मजलिस खत्म हो गई है तो हमें कम से कम ऐसी जगह पर ले चलो, उस जमीन पर ले चलो जहाँ पर जमा होकर फजाइल पढ़े गए हैं, ताकि हम भी उस जमीन से फयूज और बरकात को हासिल कर सकें। आप सोचिए जो जिस जमीन पर इनके फजाइल पढ़े जाएं, वो जमीन जब इतनी मुबारक हो जाती है तो फिर जिन मेंबरों से ये फजाइल पढ़े जाएं, जो जबाने ये फजाइल पढ़ रही हों, जो कान ये फजाइल सुन रहे हों, हक है, हक है कि फजाइल पढ़ने वाला इस औज पर, इस औज पर जाकर खुदा की हमद करे, खुदा का शुक्रिया अदा करे और फखरिया वो कहे जो खुदाए सुखन ने कहा था, जो मीर अनीस ने कहा था जब फजाइल पढ़ा, वो भी तो यही कह रहे थे कि गैर की मदह करूं शह का सना खां होकर, मुजरई अपनी हवा खोऊं सुलेमान होकर। जब जिस जमीन पर पढ़ दिया जाए, वो जमीन इतनी मुबारक है तो जो जबान पढ़ रही हो उसको हक है कि जब मेंबर पर आए तो आकर मीरनी इसकी तरह कहे कि बालिदा हूं वो औज मुझे आज मिला, जिले अलमे साहिब मेराज मिला, सर पे हजरत का आलम और है मेंबर पर नशेस्त, चाहिए क्या तख्त मिला ताज मिला। तख्त मिला ताज मिला, अजीजाने गिरामी हक है कि जब फजाइल पढ़े जाएं तो ये मामलात हों। और मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि ये फरिश्ते मौला के फजाइल इनको इतने पसंद है, फरिश्ते आते ही फजाइल सुनने के लिए, कई बार मायूस होकर वापस भी लौटते होंगे लेकिन आते ही फजाइल सुनने के लिए। मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि फरिश्तों की तस्बीह ही फजाइल। मौला फरमा रहे हैं मेरे फजाइल का मुजाकिरा करते हैं। अजीब ये बात आ गई है, सुन लीजिए मैं क्या करूं, मैं इस मंजिल तक आ गया हूं। मेरे फजाइल पढ़ते हैं अल्लाह उसे तस्बीह शुमार करता है। मुझे एक बात बताइए, आप अज़ा खाने में आए हैं, आपके घर में काम वाम होगा, कुछ ना कुछ आप मसरूफ होंगे, कहीं बैठे होंगे, कुछ कर रहे होंगे, आपने वो काम बंद किया है तब आप आए? मिसाल के तौर पर कोई पढ़ाई कर रहा है तो किताब बंद की होगी तब आया है, कोई खेत में खेती कर रहा है उसने वो वहां से निकला होगा तब अज़ा खाने में आया, मैं मिसाल दे रहा हूँ। कोई जो है वो मिसाल के तौर पे दुआएं पढ़ रहा है तो उसने वज़ाइफ़ुल अबरार बंद की होगी, अज़ा खाने में आया, ऐसे ही है ना, ऐसे ही है ना, ऐसे ही है, ऐसे ही है। मुझे एक बात बताइए, अगर कभी फरिश्ते कहीं जमा हो तो इसका मतलब जो वो कर रहे थे वो काम बंद किया है तभी वहां पहुंचे। ऐसा ही है, ऐसा ही है। तो जो तस्बीह फरिश्ते पढ़ रहे हैं उन्होंने वो तस्बीह बंद की होगी जब ही वो वहां पहुंचे होंगे जहां पर उन्हें बुलाया गया। तो क्या कोई ऐसा मौका है जहां सारे फरिश्तों को जमा किया गया? तो जवाब मिलेगा हाँ ऐसा मौका है। वो कौन सा मौका है? हदीस किसा पढ़िए,
अल्लाह ने आसमान पर ऐसी महफिल बुलाई कि फरिश्तों को जमा कर ये कहा एलमू या मलाइकती व या सुक्कान समावाती, मेरे फरिश्तों जान लो, मेरे आसमान पर रहने वालों जान लो। तो जब अल्लाह ने फरिश्तों को बुलाया तो जो तस्बीह फरिश्ते पढ़ रहे होंगे, फरिश्तों ने वो तस्बीह बंद की होगी, तभी तो पहुंचे होंगे। फरिश्तों की तस्बीह क्या है? मौला के फजाइल। हमने कहा ये क्या मामला है? अमीरुल मोमिनीन के फजाइल, फरिश्तों, आप मौला के फजाइल आप बंद करके वहां पहुंच रहे हैं जहां ये ऐलान हो रहा है, ऐसा क्यों? जवाब देंगे फरिश्ते, तस्बीह हमारी है क्या? मौला के फजाइल है ना, इसीलिए छोड़कर अपनी तस्बीह पहुंचे हैं, क्योंकि देखा जाएगा फजाइल पढ़ कौन रहा। फजाइल अब अंबर आबदी से आप मजलिस सुने ये और बात है। तसव्वुर करें मीर अनीस इस वक्त जिंदा हो और मिंबर पर आ जाएं मरसिया पढ़ने के लिए, तो कौन सा ऐसा आजादार है जो मीर अनीस को सुनने के लिए ना पहुंचे? जबान जबान का फर्क होता है, पढ़ने पढ़ने का फर्क होता है, लहजे लहजे में फर्क होता है। अब समझ में आया, फरिश्ते अपनी अपनी तस्बीह जो खुद फजाइल है वो छोड़कर अली के फजाइल सुनने क्यों पहुंचे? जो पढ़ा जा रहा है वो भी फजाइल है, जो कर रहे थे वो भी फजाइल है, लेकिन अजीब मरहला है, क्यों जमा हुआ है? जब फरिश्ते जवाब दें, फरिश्तों का फरिश्तों की जबानी अली के फजाइल सुनना और बात है, फरिश्तों का अल्लाह की जबानी अली के फजाइल सुनना। एक सलावात पढ़े अब सुनिए, बहुत जल्दी गुफ्तगु तमाम हो रही है, अब मेरा साथ दीजिए। देखिए सारे फरिश्तों की अपनी अपनी जो तस्बीहात है, सब अपने अपने तरह से मौला का जिक्र कर रहे हैं, अलग अलग तरीके से जिक्र कर रहे हैं। मैं आपकी खिदमत में नकल करूं, अल्लाह अकबर, अजीब मरहला है। मैं अगर उन रवायात को पढ़ना शुरू करूँ जहाँ फरिश्तों की तस्बीहों का जिक्र है, आप दिल मजबूत करके सुनिएगा, दिल मजबूत हो तो मैं वो रवायात सुनाऊँ, नहीं तो फिर रहने दीजिए, छोड़ दीजिए बातों को। अगर दिल मजबूत हैं तो एक बुलंद तरीन सलावात पढ़िए ताकि मुझे एहसास हो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, या अल्लाह या रहमान या रहीम या मुकल्लब अल कुलूब थब्बत कल्बी अला दीनिक, या आप सबकी तरफ से मैंने पढ़ा। अब उन रवायात की तरफ आइए जहाँ फरिश्ते फजाइल पढ़ेंगे तो कोई मामूली लेवल के होंगे वो फरिश्ते पढ़ेंगे अपनी तस्बीह में तो अलग ही कैफ होगा, अलग ही लुत्फ होगा। फरिश्तों के तस्बीह में फरिश्तों के फजाइल जो फरिश्ते आलम मलकूत में पढ़ रहे हैं, पढ़िए, किताब उसूल काफी में मौजूद है। यही रवायत नहीं पढ़ी जाती तो हमारी गलती थोड़ी ना, इलालो शराए में मौजूद है। शेख सदूक ने इस रवायत को तहरीर किया जहाँ नमाज के वजूद पर गुफ्तगू की है इमाम ने कि नमाज में जो मुख्तलिफ चीजें हैं वो क्यों हैं, वहीं पर फरिश्तों की तस्बीह को थोड़ा बयान किया गया है, वो सुन लीजिए। फरमाते हैं जब पैगंबर इस्लाम, अच्छा पैगंबर मेराज पर गए हैं तो क्यों गए हैं ये भी सुन लीजिए। मेराज हुई है रसूल को, बहुत सारी इल्लतें, उन्हीं में से एक इल्लत ही तस्बीह है। मेराज की इल्लतों में से एक इल्लत रसूल को देखकर फरिश्ते अल्लाह की तस्बीह करेंगे, इसलिए एक बहुत सारी इल्लतें उनमें से एक इल्लत ही बयान हुई है, तस्बीह। और तस्बीह का मेराज से इतना गहरा ताल्लुक है कि अल्लाह ने जब मेराज का जिक्र किया है तो खुद अपनी तस्बीह की, नहीं कहा उसने सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिद अल हराम इला मस्जिद अल अक्सा, लायक तस्बीह है वो जात जो ले गई रातों रात अपने अब्द को, अपने बंदे को मस्जिद अल हराम से मस्जिद, ऐसा ही है। अब जरा आइए रवायात की तरफ चलिए, फरिश्तों ने तस्बीह की है मेराज पर तो कैसे की है? मुश्किल है, मुश्किल कुशा के सदक़े में इंशाअल्लाह मुश्किल हल होगी। और आप हजरात, मैंने इसीलिए कहा कि दिल मजबूत है तो फिर पढ़ा जाए। मासूम हवाले दे दिए आपको, देखना वहां देख लीजिएगा। रसूल पहले आसमान पर पहुंचे, जैसे ही रसूल को आते हुए देखा फरिश्तों ने, रवायत ये कहती है सारे के सारे फरिश्ते सजदों में चले गए
और सजदे में जाने के बाद फरिश्तों ने तस्बीह शुरू की। फरिश्तों ने कहा सुब्बुहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकते वर्रूह मा अशबह हादन नूर बिनूर रब्बिना। लायक़े तस्बीह है, लायक़े तकदीस है वो ज़ात जो फरिश्तों का भी रब है और रूह का भी रब है। अब ये रूह क्या है मैं नहीं इस मंजिल पर रुक रहा, तो फिर वो बात कहीं और निकल जाएगी। फरिश्तों का भी रब है और अब रवायत कहती है, अब वो अगला एक जुमला है वो मैंने छोड़ दिया, अभी उसकी तरफ पलटूंगा। सुब्बुहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकते वर्रूह, पहले आसमान पर मा अशबह हाज़ा नूर बिनूर रब्बिना। अरे अरे सुन लीजिए, मा अशबह हाज़ा नूर बिनूर रब्बिना, ये मैं हवाले दे दी, आप देख लीजिएगा वहां जाकर। फरिश्तों ने कहा ये नूर हमारे रब के नूर से कितना मिलता जुलता है। मैंने कहा था ना दिल मजबूत है तो सुनिए, ये नूर हमारे ये नूर हमारे परवरदिगार के नूर से कितना मिलता जुलता है। जैसी कहा जिब्रील ने कहा अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, फरिश्तों ने सर उठाया। फिर पूछा ये कौन सा नूर है, जवाब मिला ये आखिरी नबी है। तो फरिश्तों ने, अब रवायत कहती है फरिश्तों ने रसूल को घेर लिया और घेर के कहा सलाम किया। सलाम करने के बाद कहा खुदा के रसूल जब जमीन पे जाइएगा तो अपने भाई अली को मैं हमारी तरफ से सलाम कह दीजिएगा। सुनिए हमारे भाई अली, आप अपने भाई अली को हमारी तरफ से, हवाले मैंने दे दिया आप देख लीजिएगा वहां पर, हमारी तरफ से क्या कर दीजिएगा सलाम कह दीजिएगा। अब रसूल जानते थे इस पर हमारा मुकम्मल ईमान है, हमारे इल्म में इजाफा करना था, लिहाजा रसूल ने कहा क्या तुम अली को पहचानते हो। तो उन्होंने कहा अरे हम कैसे ना अली को पहचाने, जबकि अल्लाह ने आपके मुतालिक हमसे वादा लिया है, मिसाक लिया है, आपके भाई अली के मुतालिक हमसे वादा लिया है, अमीरुल मोमिनीन तक बात नहीं खत्म हुई, अली के शियों के मुतालिक हमसे वादा लिया है, मिसाक लिया है, हम कैसे ना अली को जाने, जबकि हर एक दिन में 5 दफा हम फरिश्ते होते हैं जो अली के शियों के चेहरों पर अपने परों को मला करते हैं। दिन में 5 दफा। अब इसमें एक लफ्ज है लतनसफ़ा, अब वो उसका तर्जुमा करने वालों ने अलग अलग तरीके से उसका तर्जुमा किया, किसी ने कहा हम देखते हैं, इसी से लफ्ज मुसाफिहा भी बना, इसीलिए मैंने यहाँ से ये माने उठाए कि यहाँ पर सिर्फ देखना जो है वो मुराद नहीं बल्कि बाद उससे आगे की है। और क्यों ना हो, जबकि ये मौलाए गदीर के शिया है और गदीर का दिन वो दिन है जिसके लिए इमाम ने फरमाया है। देखिए एक आदमी अगर अपने किसी बड़े मंत्री से हाथ मिला ले तो तस्वीर खिंचवा कर फ्रेम करवा के अपने घर में बड़ा सा लगवा देता है दीवार पर कि लोग देखें हमने फलां मंत्री से हाथ मिलाया। इमाम रजा ने अपने चाहने वालों को कितना बड़ा ये उनकी अपने चाहने वालों को के लिए कितनी बड़ी सआदत है कि इमाम ने गदीर के दिन के लिए फरमाया कि वल्लाह कसम खुदा की, इमाम ने कसम खाई और फिर कहा कि लौ अलम الناس فضل هذا اليوم بحقيقته لصحافتهم الملائكه كل يوم 10 مرات, कसम खुदा की अगर लोग गदीर के दिन की फजीलत को हकीकत के साथ जान लेते तो हर दिन में फरिश्ते 10 मर्तबा ऐसे लोगों से मुसाफिहा करते हैं। इमाम रजा का इरशाद है, अरे ये गदीर के फजाइल हैं, जो गदीर के फजाइल को जान ले उसे ये सवाब मिलता है। अब सोचिएगा जो जब गदीर के फजाइल के जानने में ये असर है तो मौलाए गदीर के फजाइल के जानने में क्या असर होगा। क्यों ना फिर वो मामला फरिश्ते 5 दफा, फिर रसूल दूसरे आसमान पर पहुंचे, फिर यही हुआ फरिश्ते सजदों में गए सुब्बुहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकते वर्रूह मा अशबह हाज़ा नूर बिनूर रब्बिना, ये नूर हमारे रब के नूर से कितना मिलता जुलता है।
जिब्रील ने फिर कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। फरिश्ते फिर उठे, फिर सलाम किया, फिर रसूल को घेर के कहा आपके भाई अली कैसे हैं? जब जमीन पे जाइएगा तो हमारी तरफ से अपने भाई अली को सलाम कर। अब सातों आसमानों पर, वो रवायत बहुत पुरानी है, फरिश्तों ने सवाल किया है, फरिश्तों ने ये कहा है, रसूल ने सवाल किया है और जवाब मिला। यानी सातों आसमानों पर मेरी तरफ देखिएगा, जैसे जैसे रसूल बुलंद होते गए वैसे वैसे रसूल भी अली अली करते गए और फरिश्ते भी अली अली करते गए। जितना जितना बुलंद होते चले गए उतना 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 रसूल भी अली अली करते गए, फरिश्ते भी अली अली करते रहे। यानी एक बात समझ में आ गई कि अगर तुम्हें बुलंद होना है, चाहे वो ईमान की बुलंदी हो, चाहे इरफान की बुलंदी हो, चाहे मारिफत की बुलंदी हो, चाहे ईकान की बुलंदी हो, जितना जितना अली अली करते रहोगे उतना उतना ईमान में बुलंद होते चले जाओ। अब आखिरी बात सुनिए, फरिश्ते कह क्या रहे हैं, मैंने इसीलिए कहा था दिल थाम के सुनिएगा। आपने उस पर, आप में से कई उस पर दाद भी आपने दी, लेकिन आप समझे बात हो क्या रही है। कह रहे माँ सजदे में जाकर कह रहे, अब जो मैं कह रहा हूँ खुदा के लिए वही समझिएगा, किसी को इजाजत नहीं है इसमें से कोई काट पीट करने की, जो कह रहा हूँ नहीं तो यहाँ की अदालत से लेकर खुदा की अदालत तक फिर पकड़ूंगा दामन। जो कह रहा हूँ और मैं रवायत नकल कर रहा हूँ, हवाला दे चुका हूँ, बड़े बड़े उलमा इस रवायत को नकल कर चुके। फरिश्ते रसूल के नूर को देखकर सजदे में जाकर कह रहे हैं सुब्बुहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकत व रूह, लायक तस्बीह है, लायक तकदीस है वो ज़ात कि जो फरिश्तों का भी रब है और रूह का भी रब है। मा अशबहा हादा नूर बिनूर रब्बिना, ये नूर हमारे परवरदिगार के नूर से कितना मुशाबिहत रखता है, कितना मिलता जुलता है। आप में से अगर किसी ने मिसाल के तौर पे हमारे वालिद को देखा है, हम आए तो आपने कहा कि अरे अंबर साहब अपने वालिद से कितना मिलते जुलते हैं, तो ये आप तभी कहेंगे जब आपने मेरे वालिद को देखा हुआ है। अगर मेरे वालिद को देखा नहीं है तो आप ये कैसे कहेंगे? मौला मेरी मदद करे। अगर आपने अपने मेरे वालिद को देखा नहीं तो आप ये कैसे कहेंगे? फरिश्ते कह रहे ये नूर हमारे रब के नूर से कितना मिलता जुलता है। तो क्या फरिश्तों ने अल्लाह को देखा है? अल्लाह को देखा है फरिश्तों? आप कहेंगे साहब कैसी बातें कर रहे हैं, आसमान वाले भी उसे वैसे ही ढूंढते हैं जैसे जमीन वाले ढूंढते हैं, ना वो जमीन वालों को नजर आता है ना वो आसमान वालों को नजर आता है। अच्छा तो नजर नहीं आता आसमान वालों को? अरे साहब लंतरानी का मामला है, उसे कभी देखा ही नहीं जा सकता, वो नजरों के सामने आ जाए तो वो ना रहे। तो फिर फरिश्ते क्यों कह रहे हैं ये नूर हमारे रब के नूर से कितना मिलता जुलता है? इसका मतलब ये फरिश्तों ने अल्लाह को तो नहीं देखा लेकिन किसी ऐसे को देखा है जिसके नूर को अल्लाह अपना नूर कहता है। मेरा साथ दे, बात तमाम हो रही है। जिसके नूर को अल्लाह, अच्छा रोइए आप, कायनात में सबसे अफजल वाला रसूलुल्लाह है, रसूल खुदा है, तो रसूल को देखा होगा फरिश्तों ने, लेकिन रसूल तो सामने मौजूद है। इसका मतलब यह है कि फरिश्तों ने ना अल्लाह को देखा है, जिसकी बात हो रही है वो ना अल्लाह है ना रसूल है, ना अल्लाह है ना रसूल है। फिर सुनिए, ना अल्लाह है ना रसूल है, लेकिन ऐसा है कि उसके नूर को अल्लाह अपना नूर कहता है, उसके नूर को अल्लाह अपना नूर कहता है, उसके नूर को अल्लाह अपना नूर। कौन है वो जात जिसके नूर को अल्लाह अपना नूर कहता है? ना पता चलता अगर मेरे मौला की जियारत के जुमले ना होते अस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह अल्लज़ी यहतदी बिहिल मुहतदून, सलाम हो
अल्लाह के उस नूर पर जो हिदायत के तलबगारों की हिदायत करने वाला है, जो हिदायत के तलबगारों की हिदायत करने वाला है, हिदायत के तलबगारों की हिदायत करने वाला अल्लाह के नूर पे सलाम, अल्लाह के नूर पे सलाम। मुझे कह लेने दीजिए, क्या कहने याद अली के, क्या कहने याद अली के, याद अली के, जिक्र अली के, फजाइल अली के कितने असरात पाए जाते हैं। फरिश्तों का अमल बता रहा है, अली की याद में वो तासीर पाई जाती है जिस तासीर, अब समझ में आएगा हमारी मजलिसों में क्यों कहा गया कि सैयदु मजालिसकुम बिज़िक्र अली, अली की के जिक्र से अपनी मजलिसों को जीनत दो, क्यों अली के जिक्र में वो तासीर पाई जाती है जिस तासीर के जरिए खुदा का सजदा भी होता रहता है, रसूल का एहतराम भी होता रहता है। एक सलावात पढ़ देना मोहम्मद व आले मोहम्मद। झुक रहे हैं रसूल के सामने, एहतराम कर रहे हैं, अल्लाह की तस्बीह कर रहे हैं, अली को याद कर रहे हैं, अली के याद में। ये अजीब बात है, बात तमाम कर दी। ये आखिरी एक सलावात पढ़ देना मेरा मोहम्मद व आले मोहम्मद। बहुत हो गया, कहने दीजिए अल्लाह माशाल्लाह। इंशाल्लाह चल आपकी खिदमत में अर्ज करेंगे कि एक खास फरिश्ता है, एक खास जो चौथे आसमान पर है, और उसकी एक खास तस्वीर है जो आप सबसे मुताल्लिक है, जितने आप यहाँ बैठे हुए हैं। वो कल इंशाल्लाह हम कल की मजलिस में आपकी खिदमत में वो पेश कर देंगे। आज वक्त हो गया, बात तमाम करते हैं, लेकिन ये भी सुन लीजिए कि वो जो ये आज जुमला सुन लीजिए और वो हदीस कल सुन लीजिएगा। चौथे आसमान पे जो फरिश्ता है, एक सहाबी है, नाम है यूनुस इब्ने ज़बियान। ये छठे इमाम के पास पहुंचा था तो इसने देखा कि इमाम की सूरत में कोई बैठा हुआ है और उसमें कोई अजीब, यानी उसके चेहरे पर एक अजीब और गरीब हैबत है जो बैठा हुआ है। तफसील मैं अभी यहाँ बयान नहीं कर रहा हूँ। वो इमाम के पास गया तो उसने कहा मौला वो कौन था, वो वाली सूरत वाला अजीब उसके असरात थे। तो इमाम ने फरमाया था वो तीसरे आसमान का मुवक्किल फरिश्ता है जिसका एक ईमानी भाई चौथे आसमान पर है। वो हमारे पास आया था कि हम अल्लाह से उसकी सिफारिश कर दें कि अल्लाह इसकी ड्यूटी भी चौथे आसमान पर लगा दे। आज की मजलिस का आखिरी जुमला गुफ्तगू तमाम, हमारे पास आया था कि हम उसकी सिफारिश कर दें कि अल्लाह इसकी ड्यूटी भी इसके ईमानी भाई के साथ। आप ये हमें पैगाम दिया जा रहा है, ये हमें समझाया जा रहा है कि इनकी सिफारिश के बिना जब फरिश्तों के मसाइल हल नहीं होते, एक सलावात पढ़े आप जरा पढ़े। इनके बिना जब फरिश्तों के, इनकी सिफारिश के बिना फरिश्तों का बेड़ा पार नहीं होता तो हम जैसे गुनहगारों का क्या होगा। बहरहाल अजीज़ान गिरामी और ज़्यादा हो गया, तो वो तमाम कर रहे हैं, हो गई। कल इंशाल्लाह आगे बात को बढ़ाएंगे और कुछ बातें जो अभी इसी सिलसिले में रह गई वो कल आपकी खिदमत में पेश करेंगे। बहरहाल अजीज़ान गिरामी ख़त्म, ये जो है आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ कि फरिश्ते आले मोहम्मद का जिक्र कर रहे हैं। एक रावी है जिसका नाम है मसमह, छठे इमाम के ज़माने में है, कामिल ज़ियारात में इसका जिक्र मौजूद है। इमाम ने इस मिसमा नामी सहाबी से कहा, ये बसरे का रहने वाला था, कहा कि तुम ऐसी क्या तुम हमारे जद की ज़ियारत को जाते हो, इमाम हुसैन की ज़ियारत को। तो कहने लगा मौला मैं बहुत मशहूर आदमी हूँ अपने यहाँ का, हाकिम मुझे पहचानता है, अगर मैं ज़ियारत पर चला जाऊँगा तो मैं पकड़ा जाऊँगा और मेरे साथ आपके बाकी दोस्त भी पकड़े जाएंगे। तो इमाम ने फरमाया अब ये मजलिसों में जो आप आ रहे हैं, आज जो पूरी मजलिस इस मौजू पर हुई है और ये बात बार बार आई है और बात से बात मुसलसल हो रही है, हर बात का एक दूसरे से तसलसल है। इमाम ने फरमाया फिर क्या तुम ऐसी मजलिसों में जाते हो जहाँ हमारे जद को याद किया जाता है? तो मौला हम ऐसी मजलिसों में जाते हैं बल्कि आपके जद को याद करके मेरा वो हाल हो जाता है कि मेरे चेहरे पर गम के आसार इतने नमूदार हो जाते हैं
कि मेरे घर वाले मुझे पहचान लेते हैं इस गम के आसार को देखकर, मेरा खाना पीना छूट जाता है। इमाम ने फरमाया, ऐ मिस्मा, यकीनन तुम उन लोगों में से हो जो हमारी खुशी में खुश होते हैं और हमारे गम में गमगीन होते हैं। इमाम ने फरमाया, मिस्मा, मैं बिलमफ़हूम रवायत नकल कर रहा हूँ, मोमिन की आँख से निकले हुए आंसू का एक कतरा अगर जहन्नम की आग में चला जाए तो आग ठंडी हो जाए। कि तुम हम पर रोते हो ना, इसका एहसास तुम्हें उस वक्त होगा जब तुम्हारी जान यहाँ पर होगी हलक पे और हमारे जद तुम्हारे सामने खड़े, हमारे नाना, हमारे दादा और मलकुल मौत से तुम्हारे मुतालिक सिफारिश कर रहे हैं। फरमाया, जैसे एक माँ अपने बच्चे पर रहम करती है ना, उससे ज्यादा तुम मलकुल मौत को अपने ऊपर मेहरबान पाओगे। हुसैन पर रोते, मलकुल मौत तुम पर एक माँ से ज्यादा रहम करेगा। फिर इमाम ने फरमाया कि उस माँ, जमीन ता आसमान ऐसी कोई शय नहीं है जो हम पर रोती ना होती, और उससे भी ज्यादा वो फरिश्ते हैं जो हम पर रो रहे हैं। मैं जिस दिन से अमीरुल मोमिनीन को कत्ल किया गया है, उस दिन से फरिश्ते मुसलसल हमारा मातम कर रहे हैं, हम पर रो रहे हैं। और फरमाया, जमीन का आसमान ऐसे फरिश्ते हैं जिनके आंसू एक लम्हे के लिए भी थमे नहीं है, वो मुसलसल हम पर रो रहे हैं। आज खुदा हमें करबला की ज़ारा नसीब फरमाए, हम जाए करबला में मौला हुसैन की जरी के पास, वो फरिश्ते मौजूद हैं कि जिनके लिए रवायत में मिलता है, ये गर्द आलूद हालत में हर वक्त हुसैन का मातम करते रहते हैं, हर वक्त हुसैन गरीब पर रोते रहते हैं। कौन हुसैन? वही हुसैन जिसे रुला रुला के मारा गया, जिसे तड़पा तड़पा के मारा गया। अजीजान गिरामी, ये दिन आप, ये रवायत मैंने सिर्फ आपको आमादा करने के लिए पढ़ी है, और ये जाने आपकी जो रो रहे हैं ना, इन रोनों, इस रोने का मर्तबा क्या है, आंसुओं की कदर व कीमत क्या है। मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ कि ये अय्याम हम आज़ादारी करते हैं, हम रोते हैं, लेकिन हम फितरत से मजबूर हैं, हम हर वक्त नहीं रो पाते, हम पर हर वक्त गम तारी नहीं होता। हम एक दिन आशूर के दिन पाबरहना रह लेते हैं, ये हमारी मजबूरी है। नहीं तो असलन अगर गौर करें तो ये जो अय्याम है कि जिन अय्याम में कुछ असीरों को असीर करके बाजारों से गुजारा जा रहा है, दरबारों में फिराया जा रहा है, दरबारों में लिया जाया जा रहा है, ये अय्याम तो कयामत के अय्याम है। और चूंकि चौथे इमाम के हवाले से ये मजलिसे उनके मसाइब का हुक्म दिया गया, मैं कोशिश करता हूँ कि सरकार ज़ैनुल आबिदीन के मसाइब में से चंद बातें आपकी खिदमत में नकल करूँ। आप महसूस करेंगे तो इंशाअल्लाह जब जब याद आएगा, जब जब रोएंगे, देखिए तकल्लुफ मत कीजिएगा रोने में, इसलिए क्योंकि उसके मसाइब पढ़ने हैं और उस पर रोना है जो 35 या 40 बरस खून रोया है। एक बात याद रखिएगा, हम इस पे तो रोते हैं कि क्या हुआ है, लेकिन जो बात हमें सबसे ज्यादा रुलाती है वो ये है कि किसके साथ क्या हुआ, किसके साथ क्या हुआ, किसके साथ क्या हुआ। मैं तफसील से पढ़ूंगा, आप हौसले के साथ सुनिए, किसके साथ क्या हुआ। रोने में देखिए चराग इसीलिए गुल किए जाते हैं या अंधेरा इसीलिए किया जाता है ताकि आप कोई शर्म ना महसूस करें। वैसे तो गरीब हुसैन पर रोने के लिए कैसी शर्म, जब रोइए तो बिलख के रोइए, तड़प के रोइए, बुलंद आवाज से रोइए। जो लोग बुलंद आवाज से रोते हैं उनके हक में उनके इमाम की दुआ है, छठे इमाम ने दुआ की, खुदाया उन चीखों पर रहमत नाज़िल फरमा जो हमारे हक में बुलंद हो। लेकिन आपकी खिदमत में बयान करूं किसके साथ क्या हुआ। जब चौथे इमाम शहीद हुए तो अभी आपने तारीख मनाई है, इमाम का गम मनाया, इमाम का मातम किया। जब मौला सज्जाद को शहीद किया गया, आपको जहर दिया गया और आपको सुपुर्द खाक किया गया जन्नतुल मकी में, आप पढ़िए किताबें, मौला सज्जाद की एक ऊँटनी थी, एक ऊँटनी किसके ऊपर, किसके साथ क्या हुआ, सुनिए आप।
किसके साथ? इमाम सज्जाद की एक ऊँटनी थी। रवायत कहती है जब इमाम को जन्नतुल बकी में सुपुर्द खाक कर दिया गया तो एक मर्तबा यही ऊँटनी अपने यहाँ से निकली, इमाम के जहाँ पर उस ऊँटनी को रखा जाता था वो वहाँ से निकली और जन्नतुल बकी की तरफ दौड़ी और जाने के बाद मौला सज्जाद की कब्र पे पहुँची, वहाँ बैठी, अपना मुँह कब्र पे मलने लगी और बुलंद आवाज़ से चीखें मार मार के रोने लगी और तड़प रही थी और बिलख रही थी और इमाम सज्जाद की कब्र पे अपना मुँह मल रही थी। किसी ने जाकर पाँचवें इमाम को बताया कि ऐसी एक ऊँटनी है, इमाम ने फरमाया उसे उसके हाल पर छोड़ दो। थोड़ी देर तक वो ऊँटनी तड़पती रही बिलखती रही, फिर मौला सज्जाद की कब्र पे रो रो के उस ऊँटनी ने दम तोड़ दिया। पांचवें इमाम को आके किसी ने खबर दी आपके बाबा की ऊँटनी बकी में रो रो के दम तोड़ दिया। इमाम ने कहा एहतराम से उस ऊँटनी को दफन करो। पूछा गया ये कौन सी ऊँटनी है जो इस तरीके से रो रही, सुनिए किसके साथ क्या हुआ, हम इस पर रोते हैं। पूछा गया कौन सी ऊँटनी है, इमाम ने फरमाया ये वो ऊँटनी जहां तक मेरा हाफिजा काम कर रहा है यही नंबर और यही फिगर है। इमाम से पूछा गया मौला कौन सी ऊँटनी है, जवाब दिया ये वो ऊँटनी है जिस ऊँटनी पर मेरे बाबा ने 25 हज किए थे मगर एक बार भी इस ऊँटनी को ताजियाना नहीं मारा, कोड़ा नहीं मारा, ताजियाना नहीं मारा। अरे इसी बात में तो हम रोते हैं जिसने कभी ऊँटनी को भी ताजियाना नहीं मारा। करबला से कूफा, कूफा से शाम, उसी की पुश्त है। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। जनाब सैयदा आपके गिरिया को कबूल फरमाए, इमाम जमान आपके आंसुओं को कबूल फरमाए, जनाब सैयदा आपके आंसुओं को अपने रूमाल में जगा दे। उसी इमाम की पुश्त है जिसे ताजियानों से जख्मी किया जा रहा है, जिस पर जो है वो शमर मलमून अपने ताजियानों से दर्द की दास्तान लिख रहा है। अजीजान गिरामी इमाम रोते रहे पूरी जिंदगी, आप सुनते रहे वो दिन आ रहे हैं और हम उसी उन्हीं दिनों की तरफ बढ़ रहे हैं। किस बात पर रोते थे इमाम, आप सुनते रहते हैं, आपने बारहा सुना है आबिद से, जब वतन में किसी ने किया कलाम गुजरे कहां ज्यादा कलक तुम पे, इमाम हजरत ने तीन बार कहा शाम शाम शाम, सर खोले मेरा कुनबा था और गिर्द खास आम, जैनब को देख देख अदूशाद होते थे, बाबा का सर भी रोता था और हम भी रोते थे शाम शाम। देखिए मसायब मसायब ना पढ़ने का नाम है ना सुनने का नाम है, अगर आपने महसूस कर लिया तो इंशाल्लाह जब जब याद आएगा जब जब रोएंगे, कब्र तक रोने के लिए जुमले काफी है जो मैं बयान करने जा रहा हूँ। शाम क्या हुआ है ऐसा शाम, ऐसे कौन से मसायब पढ़े हैं शाम में कि इमाम अश्शाम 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 कह के रोते थे। किताब का नाम है सोगनामा, मैं सिर्फ आपको एहसास दिलाऊंगा, मैं मुकम्मल रवायत भी मुझमें ताकत नहीं कि मैं मुकम्मल रवायत, ये आज तक मैंने ये रवायत कभी मुझे नहीं याद है कि मुकम्मल मैंने कभी ये रवायत पढ़ी हो, मैं सिर्फ आपको एहसास दिलाऊंगा वरना सातों अगर ये मुकम्मल रवायत पढ़ दी जाए तो हक है कि इंसान पढ़ने के बाद जिंदा ना रहे और सुनने के बाद एक एक सांस जो है वो बदन में बोझ लगती है कि किनके साथ क्या हुआ। अगर ये रवायत मुकम्मल सोगनामा आले मोहम्मद में ये रवायत मौजूद है जैसे पढ़ना हो जाकर पढ़ ले। इब्ने अभी मंजरे मदाइनी इमाम की खिदमत में आया और आने के बाद पूछता मौला आप रोते हैं तो शाम कह के रोते हैं, शाम को याद करके रोते हैं, ऐसा क्या हुआ है शाम में कि आप शाम को याद करके, जो रोने के लिए आए हैं, जो पुरसे के लिए आए, जिनके सीनों में पत्थर नहीं है दिल है ये जुमले उनके लिए, मौला ऐसा क्या हुआ है शाम में। इमाम ने फरमाया शाम में हम पर सात ऐसी मुसीबतें पड़ी जो कभी किसी में नहीं पड़ी, सात मैं सात की सातों की सात नहीं पढ़ सकता, मुझमें हिम्मत ही नहीं कि मैं सातों मसाए पढ़ पाऊँ और ना आप सुन पाएंगे सातों मुसीबतें जितनी हैं। एक दो मैं आपकी खिदमत में नकल कर देता हूँ, कौन से मसाए शाम में, ऐसे कौन से मसाए पढ़े देखिए। अगर यहाँ पर कोई आलिम दीन आ जाए, कोई बड़ा बुजुर्ग आलिम दीन और आकर बाहर बैठ जाए सीढ़ी पर, तो अब सारा मजमा उठ के चला जाएगा और कहेगा अरे सरकार आप इतना बुलंद मर्तबा है आप यहाँ क्यों अंदर तशरीफ ले आइए। जो बुलंद मर्तबा होते हैं, जो जिनका मकाम बुलंद होता है उन्हें बुलंद जगहों पर रखा जाता है।
پست جگہوں میں نہیں رکھا جاتا، میں کیسے نقل کروں؟ قیامت ہے، آسمان کیوں نہ پھٹ گیا اس مصیبت پر؟ پوچھا امام سے کیا ہوا؟ میں ساتوں میں سے جتنا ہو پائے گا میں پڑھوں گا۔ امام نے فرمایا جب ہمیں شام میں لایا گیا تو سب سے پہلے اس بازار میں لایا گیا جہاں غلام بیچے جاتے تھے۔ کہاں رکھا گیا آل محمد کو؟ کائنات کے مالک و مختار کو، رسول سادیوں کو کہاں لایا گیا؟ کیسے بازار میں؟ امام نے فرمایا ہمیں ان بازاروں سے، ان علاقوں سے گزارا گیا جو یہودیوں کے علاقے تھے۔ جب ہم وہاں سے گزرتے تھے تو اعلان کروایا جاتا تھا جسے خیبر کا بدلہ لینا ہے وہ بدلہ لے لے، علی کی بیٹیاں، علی کا بیٹا، علی کا پوتا، علی کی بیٹیاں، علی سادیاں، خیبر کے بدلے ہم سے لیے گئے، یہودیوں کے محلوں سے ہمیں گزارا گیا۔ سنیں اور کیا ہوا؟ آپ سنتے نا، آپ سنتے کہ جب رکتے تھے آگے بڑھانا چاہتے تھے یہ ملائین ان قیدیوں کو تو تازیانے مارتے تھے، صرف تازیانے نہیں مارتے تھے، میں کیسے نقل کروں؟ صرف تازیانے، اگر بات پہنچے گی اب جب جب یاد کریں گے، جب جب روئیں گے، قیامت تک رونے کے لیے کافی ہے۔ صرف تازیانے نہیں مارتے تھے، امام نے فرمایا، میں بالمفہوم روایت نقل کر رہا ہوں، ہمیں آگے بڑھانے کے لیے صرف تازیانے نہیں مارتے تھے، کبھی نیزے چبوتے تھے، کبھی تلواریں چبوتے تھے، کبھی نیزے کی ہتھیلی چبوتے تھے، کبھی تلواریں۔ اجرکم اللہ اور کیا؟ اور کیا ہوا؟ ایک مصیبت اور شام میں، اور کیا؟ میں نہیں پڑھ پاتا، کیا ہوا ہے اور شام میں؟ آپ میں سے کئی ہوں گے جنہوں نے عاشورے کے دن کما لگائی ہوگی یا زنجیر کا ماتم کیا ہوگا، محسوس کیجئے گا، مصائب سن لینے کا نام نہیں ہے، احساس، تصور کیا آپ نے، تو یہ جملے رونے کے لیے کافی ہے۔ محسوس کی، مجھے ایک بات بتائیے، جب سر پہ زخم لگتا ہے، جب پشت پہ زخم لگتا ہے تو کیا کیا جاتا ہے؟ لوگ عرق گلاب ڈالتے ہیں، عرق گلاب ڈالا جاتا ہے، یہی ہوتا ہے نا، دوا لگائی جاتی، پٹی باندھی جاتی، یہی ہوتا ہے نا۔ مجھے بتائیے کہیں اگر زخم کھلا، کھلے زخم پر کہیں کھولتا ہوا پانی تو نہیں ڈالا جاتا؟ کہیں کھلے زخم پہ اجرکم اللہ، سنیے عزیزانِ گرامی، دیکھا میں پڑھوں گا، کہیں کھولتے ہو کھلے زخم پہ کہیں کھولتا پانی تو نہیں؟ جب آل محمد شام میں آئے کچھ لوگ اپنی چھتوں پہ پتھر لیے کھڑے تھے، جب یہ آئے تو چھتوں سے پتھر برسائے، پتھر سروں پہ لگتے تھے، زخم کھل جاتے تھے، جب زخم کھلتے تھے تو کھلے ہوئے زخموں پہ کھولتا ہوا پانی، کھلے ہوئے زخموں پہ، کھلے ہوئے پتھر، پتہ مجلس تمام کر دی، بس میں مجلس تمام ہو گئے، پتھر پتھر مار کے کھولتا ہوا پانی، پتھر پتھر مارے جاتے تھے، پتھر، آپ سمجھے پتھر مطلب کیا؟ پتھر مارنے کا مطلب کیا؟ پھر احساس کراؤں گا، احساس کیجئے گا، محسوس کیجئے گا۔ مجھے میرے نوجوان بھائی بتائیں، خدا نخواستہ، خدا نخواستہ، اللہ، خدا نخواستہ، مجھے ایک بات بتائیے، اپنی غیرت کو اپنی نظروں کے سامنے رکھیے، دل پہ ہاتھ رکھیے اور بتائیے، جو میرے نوجوان بھائی یہاں بیٹھے ہوئے، خدا آپ کے والدین کو سلامت رکھے، خدا نخواستہ اگر آپ کے سامنے آپ کے باپ کو کوئی ہلکا سا دھکا مار دے، آپ پر کیا گزرے گی؟ آپ کیا کریں گے؟ آپ پر کیا؟ سنیے، سنیے گا، کربلا میں شام میں حسین کے بچوں کے ساتھ کیا ہوا؟ مرزا دبیر نے کہا تھا، قطع پوشا کے تحمل قد سجاد پر ہے، خاتمہ صبر کا شبیر کی اولاد پر ہے، حسین کے بچوں پر صبر کا خاتمہ ہے۔ کیسے خاتمہ؟ پتھر پتھر، بچے کے سامنے باپ کو ہلکا سا دھکا مار دیا جائے، اولاد برداشت، سنیں گے،
शाम में क्या हुआ पढ़िए किताबें, कुतुब मकातिल पढ़िए। एक मलऊना है जिसका नाम है उम्मुल हुज्जाम मलऊना, ये अपने घर की छत पर एक पत्थर लिए बैठी थी, इंतजार कर रही थी किसी का। इसके घर के सामने से अली अकबर का सर गुजरा, इसने पत्थर नहीं मारा। कासिम का सर गुजरा, पत्थर नहीं मारा। अब्बास का सर गुजरा, पत्थर नहीं मारा। अब रवायत के जुमले ये हैं, सकीना बीबी पुश्त नाका पर है, हुसैन के सीने पर सोने वाली बच्ची नाके की पुश्त पर है, उस बच्ची का नाका पीछे पीछे, हुसैन का सर आगे आगे। रवायत कहती है जैसे ही आका हुसैन का सर इस मलूना के घर के सामने से गुजरा, एक मर्तबा इस मलूना ने वो पत्थर लिया, वो पत्थर लिया सकीना के सामने हुसैन के चेहरे पर पत्थर मारा। सकीना के सामने मजलिस तमाम कर दी, हुसैन के चेहरे पे पत्थर मारा। रवायत कहती है बीवी सकीना ने अपनी मुम्मी से कहा, मुम्मी अम्मा मेरा बाबा मुझे दास्तान सुनाता था, हजरत साले की दास्तान सुनाता था। हजरत साले की एक ऊँटनी थी, उस ऊँटनी का एक बच्चा था। ऐ बुबी अम्मा मैंने सुना उस बच्चे के सामने उसकी माँ को मारा गया, ऊँटनी को मारा गया, अल्लाह ने अजाब भेज दिया। ऐ बुबी अम्मा क्या मेरा मर्तबा खुदा के नजदीक ज़ैनब ने कहा मेरी बच्ची बद्दुआ मत करना, ये नारे की उम्मत है तुम्हारे बाबा की बहन। सकीना देखती रही सरे हुसैन पत्थर का तारा। अला लानतुल्लाह अलल कौम ज़ालिमीन, अल्लाहु बाजिल वली कल पर चालना बेहाली। इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए साबिरा कैसेट यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और हमारा फेसबुक पेज भी फॉलो करें।